Assalamu alaikum. Today we have a second lecture of Business Finance MGT 232. As we have studied in our last lecture, what is business finance, what basically finance is, and what is the organization of the financial management function. We'll have a brief overview of the last lecture, that is what is finance. What we studied about finance was how we are going to get our money, our capital, or the funds, the words we used for finance. How we are going to get those funds, how we are going to invest those funds, and then how we are going to get return on that investment. So this is how we defined our word finance. We also studied about the interrelated areas of finance. There were three interrelated areas of finance. The first one was financial management, the second one was financial institution, and third one was financial markets. Financial management is what we are going to study in our course of business finance. As I have told you in your last lecture, that business that financial management has two different parts for the BBA course. That one is for financial business finance, and another portion is for financial management. For interrelated areas, financial management is going to deal with all the internal matters of the organization or the internal decisions within the organization. So all the decisions within the organizations are related to the financial management, that how we are going to manage our finances within an organization. How we are going to manage our funds, our capital, where we are going to get our capital, and how we are going to invest that capital, and how we are going to get return on that investment. Then we have a second portion, that is financial institutions. All financial institutions or the capital financial institutions include the general commercial banks, the life insurance companies, all other financial intermediaries, the National Saving Institute of Pakistan. All these include into the financial institutions. Then we have, they also deal with the financial market, which is the third portion. Financial markets actually basically deal with the secondary market, primary market, the stock exchanges, and all other capital and money market, money market transactions are included into the financial market. So these are the three basic portions or the three basic interrelated areas of the finances which we studied in our last lecture. Then we studied what is financial management. Financial management, basically what I defined was, there are three basic portions of financial management, interrelated decisions which are on which the coordinated set of these three decisions which form the financial management. These coordinated three decisions are which we also studied in detail. The first one was acquisition, second one was financing, and the third one was asset management function. Acquisition function, which is also called investment function, which includes investment function includes is getting the finances, how we are going to acquire our, what assets we require, how we are going to acquire, how do we have to remove those assets which we are acquiring, do we have to expand those assets. All these decisions are included in the acquisition decision. The second one was financing decisions. In financing decisions, we need to know how we are going to balance our left hand side with the right hand side. That means how we are going to manage our finances, what will be the source of finances. That means we discussed two the major sources of finances, equity and debt. Then we also discussed that how we are what will be the best financial mix. How we are going to get that financial best financial mix. That means how much portion would be from the debt and how much portion would be from the equity. Then after that we discussed that what would be the best dividend policy for our shareholders, that we are going to get different kind of finances from the debt and from equity. Now for when we talk about equity, that includes the shareholders, the general public. The general public or the shareholders give us finances for our business. That capital, that finances, that funds are need to be invested properly in order to get return. And when we get that return, we have to give that return to the shareholders. What
and how we are going to give to the shareholders is we are going to give dividend, and how that depends on your dividend policy. That this is also the part of your financing decision. Beside that, we discussed that how we are going to get physically acquired those financial assets, how we are going to get those funds physically in our business. After that, we discussed asset management function. That asset management function includes what and how we are going to manage our assets efficiently. This is very important. First, we made the decision that these are the assets we need. This is how we are going to finance our assets. Now, when once we have all our assets, how we are going to make them operational, how we are going to make them operational efficiently in order to get profits or get higher returns. And as we have to get those returns and give it to the shareholders as well. So this is how we are going to get the assets and how we are going to manage them. So the asset management function basically deals with the management of the assets. All these three functions, why we are going to take these functional decisions, three functional decisions, which form the together, they form the set of financial management. Why do we need these three financial decisions? Why do we need to take these decisions? Now, if I ask you, why do you create a business? Why do you want to invest in a business? So the answer would be to profit seeking. So that means you have some goal or aim in your mind. So we have to complete those three assets, three decisions regarding assets, set of these three decisions with some goal in mind. That goal in mind is your goal of firm. The goal of the firm basically divided into so many portions. First, if I ask you to invest your capital into a business, what would be your goal or aim in your mind? That would be the profit seeking. So when we define financial management, we define three sets of decisions that coordinate together and with some goal in mind for the firm. In order to achieve that goal, we complete their financial management functions. Financial management is financing and managing your assets with some overall goal in mind. This is how we define financial management. When we define the goal of the firm, we define three different alternatives. Types of alternatives. The first one was profit maximization. The ultimate goal of the firm, we say, is profit maximization. That was the old concept. Then it changed with the research that move on to the earnings per share. That means we are focusing on maximizing our earnings per share. That means each person having a set of shares or a single share will get more or more return on that investment of the share. So we will be focusing on earnings per share, increasing the earnings per share. Then the goal shifted towards the shareholder wealth maximization. That is what we say, the ultimate goal of a firm is shareholder wealth maximization. Why shareholders wealth maximization is called to be the ultimate goal? Because it includes everything. It focuses on the profit maximization, it focuses on the losses, on the gains, on the risks, and on the earning per share of the organization. Beside that, what we studied was the structure of a modern corporation, that whenever we are talking about the financial management in this course of business finance and financial management, what will be our focus will be on the corporations. Structure of a modern corporation includes two different parties, the shareholders and the management. And we define that there is a separate role of manager and the owner and the shareholders. Owner is your shareholder as well. Now this defines that there exists a separation between the owner and the management of the corporation, and this defines the structure of a modern corporation. Then we define the role of a management, and at the end I describe to you that completing all these things, all these functions, we form a complete one set of function that defines the organization of a financial management function. Now let's move on to our next lecture. As we discussed role of management and we left our first lecture on the role of management, let's move to the second one. Our second goal is role of management. Management act as an agent for the principal or the owner of the organization. Now there are, as I discussed, that there exists a separation between the shareholder and the owner of and the management of the company. So we defined those shareholders. Let's suppose. We have shareholders.
These shareholders are basically called as principals. We have owners of the organization. These owners basically are your shareholders. We have agents. How we form agents? As we talked about, that management acts as an agent for the owners of the firm. These agents are the management of the organization. This management, what is our management? They are our employees. Starting from CEO to the labor, to the PN, to the your first line manager, to your laborers, and all those include everyone who is working within the organization is the part of the management. So what we do is we have two parties, the shareholders and the owners. These shareholders are the owners of the organization. These owners are the principal of the organization. The second party we have is the management. The management, or the which are also called the agents. They, who are they? They are the employees of the organization. So anyone who is working within the organization for generating profits, so in order to make the assets of an organization operational, they are the employees. They are the management of the organization. And those who give the principal funds, who give the invested capital to invest in an organization, are our shareholders, our owners, and we call them as principals. So an agent is an individual who is authorized by another person called the principal to act on later's behalf. So we have two parties, the agent, who is the employee, the management, and we have principal, who hire the agent in order to make him work for his corporation, to make his assets operational. Before going on forward, looking at the agency theory, as we are defining the agent and the principal, let's have an example. The first example we have is, let's suppose अगर आप खुद हैं, आपने एक कोई काम कराना है अपना, आपका एक प्रोजेक्ट है, आप चाहते ही हैं कि वो प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाए, उसके अंदर कुछ आपको कैपिटल्स, आप कहते हैं कि आप पैसे दे देंगे, आप सारी चीजें प्रोवाइड कर देंगे, हमें बस वो प्रोजेक्ट कंप्लीट करना है. आप उस टाइम पे किसी को हायर करेंगे, आपका वो काम, आपके पास इतनी लेट्स सपोज की कैपेबिलिटी या वो एबिलिटीज नहीं है कि उस काम को प्रॉपर तरीके से करना है, लेकिन आप पैसे दे सकते हैं, आप चीजें प्रोवाइड कर सकते हैं, ऑल द रिसोर्सेज कैन बी प्रोवाइडेड, लेकिन आप उसको कंप्लीटली खुद कंप्लीट नहीं कर सकते प्रोजेक्ट. तो आप करते क्या है कि पहली चीज तो आप करेंगे क्या कि आपको बंदा चाहिए, वो ह्यूमन रिसोर्स चाहिए जो कि आपके लिए काम करे. आप सारे रिसोर्सेज गैदर करेंगे, सारे फाइनेंसेस दे देंगे, उसके बाद आप उस बंदे को गैदर करेंगे, उन सारे रिसोर्सेज को गैदर करने के बाद उस बंदे के पास आएंगे और उसे कहेंगे कि मेरा ये काम कर दे. अब वो जो ह्यूमन रिसोर्स, जो बंदा आप ये कह रहे हैं कि आपका काम कर दे, वो एक्चुअल में आपके लिए एज एन एजेंट एक्ट कर रहा है. और आप क्या कर रहे हो, आप एक प्रिंसिपल हो, आप प्रिंसिपल हो, आप मेन पर्सन हो जो कि डील करेगा विद ऑल द ऑपरेशनल विद द एजेंट, और जो कि इस रिटर्न को अपने पास रखेगा कि उसके पास बेसिकली वो रिटर्न कितना रिटर्न आता है. अब एजेंट जो हमने हायर किया, जिस ह्यूमन रिसोर्स को हमने ये काम दिए है, वो क्या करेगा, वो ये सब काम कंप्लीट काम करेगा कि जी मुझे रिसोर्सेज ये चाहिए, पैसे मुझे मिल गए, ये एसेट चाहिए, ये प्रोजेक्ट के लिए ये चीज चाहिए, उतनी डिमांड्स बताएगा, वो डिमांड्स कंप्लीट करोगे. वो एजेंट जो है उन सारी डिमांड्स को देखते हुए आपका एक प्रोजेक्ट को कम्प्लीट सेट ऑफ आपके कम्प्लीट सेट में लेकर आएगा, एक कम्प्लीट सेट बनाकर आपको पूरा प्रोजेक्ट कम्प्लीट करके देगा. आपको क्या कंसर्न है, आपका कंसर्न ये है कि जी जो चीजें इसको चाहिए मैं वो दे दूँ और एट द एंड मेरा प्रोजेक्ट कंप्लीट हो, मुझे रिटर्न चाहिए, दैट्स इट. सो यू आर एक्टिंग एज अ प्रिंसिपल. एजेंट का काम क्या है, सारे रिसोर्सेज को गैदर करें, सब चीजें इकट्ठी करें, उसको अगर ह्यूमन रिसोर्स और चाहिए और लोग चाहिए, उन सबको इकट्ठा करें, रिसोर्स इकट्ठा करें, आपका प्रोजेक्ट कंप्लीट करके एट द एंड आपके हाथ में आपके रिटर्न दे. सो ये वही एक रिलेशनशिप है जो कि एक प्रिंसिपल और एजेंट, आप जब एक एजेंट हायर करते हो और वो आपके लिए काम करता है, तो वो एज एन एजेंट होता है और आप प्रिंसिपल होते हो. सेम इज द केस इन द कॉर्पोरेशंस. कॉर्पोरेशंस में शेयर होल्डर्स, आपके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, आपके ओनर्स आर प्रिंसिपल्स. दोज प्रिंसिपल्स एक्ट
for giving you funds, for giving you resources, for giving you all the capital. वो capital funds finances आपको देते हैं किसको? मैनेजमेंट को. आप अगर एज एन एम्प्लॉय एक्ट करो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, तो वो मैनेजमेंट, जितनी मैनेजमेंट है, जितने एम्प्लॉयज हैं, वो सब क्या करेंगे? वो काम करेंगे, एक कंप्लीट वर्क करेंगे, और वो जो कंप्लीट वर्क होता है वो उसके अंदर उस कंप्लीट काम को कंप्लीट करके आपके कैपिटल को इन्वेस्ट करेंगे, आपके एसेट्स को ऑपरेशनल बनाएंगे. सब काम करने के बाद आपको एक वन सिंगल थिंग लाकर आपके हाथ में रिटर्न दे देंगे. वन सिंगल थिंग आपके हाथ में रिटर्न क्या आएगा? इन द फॉर्म ऑफ रिटर्न, योर डिविडेंड्स. तो आपके जो मैनेजमेंट है, दैट एक्ट एज एन एजेंट ऑन योर बिहाफ, दैट इज योर प्रिंसिपल. सो प्रिंसिपल इज योर शेयर होल्डर, हु हायर एन एजेंट who is usually your management, your employee, who work on the on behalf of the principal and give them return what they want. Now ये जो relationship है पूरा principal और agent के बीच में, इसको basically हम agency relationship कहते हैं. और ये develop कैसे हुआ है? So let's look at the agency theory which was defined by Jensen and Macklin. It was Jensen and Macklin who did a research on the relationship between the principal and agent, के shareholder और management के बीच में क्या relationship है और वो कैसे काम कर रहे होते हैं. इस सब को वो क्या करते हैं, उन्होंने स्टडी किया, रिसर्च की. रिसर्च करने के बाद दे फाउंड आउट दैट देयर एग्जिस्ट अ रिलेशनशिप बिटवीन द शेयर होल्डर्स एंड योर मैनेजमेंट. दे कॉल्ड शेयर होल्डर एज प्रिंसिपल एंड दे कॉल्ड योर मैनेजमेंट एज एजेंट. सो दे डिफाइंड एन एजेंसी थ्योरी व्हिच डिफाइंस द एजेंसी रिलेशनशिप बिटवीन द एजेंट एंड द प्रिंसिपल. एंड दे ऑल्सो डिफाइन दैट देयर एग्जिस्ट अ सेपरेशन बिटवीन द एजेंट एंड द प्रिंसिपल. Now, what agency theory basically is? So, agency theory is a branch of economics that relating to the behavior of principals and the agent. That how principals are going to act and how agents are going to act. In case of corporation, there are three different separated relationships. The first one is between the shareholders and the management. The second one is between the creditors and the management. And third one is between the shareholders or the shareholders and management, and between the customers. Now let's define few things in the agency theory. The first thing is your agency relationship, the relationship that exists between the principal and the agent, where principal hire the agent to work on his or her behalf, is called your agency relationship. So the relationship between the principal and agent is agency relationship. Then we have agency conflict. Now let's look at this thing ke आपका जो प्रिंसिपल है उसके कुछ गोल है माइंड में. अब देखते हैं कि किस तरीके से गोल है. वी हैव अ प्रिंसिपल हु इज द ओनर. व्हाट दिस ओनर डू इज दे हैव सम गोल इन माइंड. अब इनके गोल क्या है? इन्वेस्टमेंट. इन्वेस्टमेंट के बाद इनका गोल क्या है? द सेकेंड गोल दे हैव इज रिटर्न. हाउ वी आर गोइंग टू गेट द रिटर्न ऑन आवर इन्वेस्टमेंट. ऑर्गेनाइजेशनल इमेज, शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, जो कि हमने पहले डिफाइन किया है कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का अल्टीमेट गोल क्या होता है? शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन. देन वी हैव एजेंट, जो कि हमने डिफाइन किया हमारी सेकेंड पार्टी है. अब एजेंट क्या है? हमारे एम्प्लॉयज, सारे के सारे हमारे एम्प्लॉयज जितने भी हैं, दे आर आर एजेंट्स. व्हाट आर देयर गोल्स? लेट्स सपोज यू आर एन एम्प्लॉय इन एन ऑर्गेनाइजेशन. सपोज करते हैं आप एन एम्प्लॉय हैं, प्लीज एक पेज निकाल लें और उसके ऊपर ये लिख लें कि आप एज एन एम्प्लॉय आपके गोल क्या होंगे. सिर्फ एज एन एम्प्लॉय नहीं, एज एन इंडिविजुअल पहला गोल क्या होगा? लेट्स डिफाइन टू गेट a good pay or salary. You have some goal. Let's suppose that let's suppose we say we have एक अपनी गाड़ी होनी चाहिए, एक अपना घर होना चाहिए, friends and family के साथ time spend करना चाहिए है. Now these are goals. ये आपके basic goals होंगे as an employee, as an individual. अब इन दोनों के बीच में, इन दोनों एजेंट्स एंड प्रिंसिपल के जो गोल्स हैं, दे आर सेपरेट. बोथ द गोल्स ऑफ द प्रिंसिपल एंड द एजेंट्स आर सेपरेट. हाउ टू मेक देम सिंगल
वन सिंगल गोल वी वॉन्ट कि एक सिंगल गोल के ऊपर वो सेट हो जाए, तो वो जो एक सिंगल गोल होगा वो कैसे डिफाइंड होगा, कैसे ऐसा क्या तरीका हो कि इन दोनों के बीच में जो गोल्स हैं वो बिल्कुल कम्प्लीटली एक वन गोल बन जाए. हाउ वी डिफाइन दैट? वी हैव प्रिंसिपल, वी हैव एजेंट, बोथ हैव डिफरेंट गोल्स. अब जब दोनों के गोल्स डिफरेंट है, प्रिंसिपल ये चाहता है कि एम्प्लॉय जो हमने अपना एम्प्लॉय हायर किया है, एजेंट हायर किया, वो मेरे लिए काम करे, मेरे शेयर शेयर होल्डर्स, मेरे जितने भी शेयर होल्डर्स हैं या मेरे जितनी भी इन्वेस्टमेंट है उस सबके रिटर्न को ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमाइज करे. आपका जो एम्प्लॉयज है वो ये कह जाता है कि बस ये मैं मुझे जो काम दे दिया जाए मैं वो काम करूँ, उसकी मुझे सैलरी मिले और मैं अपने जो मेरे विद इन माई लाइफ जो मेरे सारे गोल्स हैं मैं उसको कम्प्लीट करूँ. अब इसका मतलब ये है कि उनके गोल्स और इनकी गोल्स डिफरेंट है. व्हेन वी से देयर एग्जिस्ट अ सेपरेशन बिटवीन द गोल्स ऑफ द प्रिंसिपल एंड द एजेंट, दैट मीन्स देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट. आपका जितना ज्यादा आपका प्रिंसिपल चाहता है कि मेरा एजेंट मेरे लिए काम करे, उतना ज्यादा शायद आपका एजेंट या आपका एम्प्लॉय उतना आपके लिए काम नहीं कर रहा होता. तो वो जो एग्जिस्ट सेपरेशन एग्जिस्ट करती है उसको हम कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं. सो व्हेन देयर एग्जिस्ट अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन अ प्रिंसिपल एंड द एजेंट वी कॉल्ड एज एजेंसी कॉन्फ्लिक्ट. सो द कॉन्फ्लिक्ट और द सेपरेशन बिटवीन द गोल्स ऑफ द एजेंट एंड द प्रिंसिपल इज योर क्रिएट्स एन एजेंसी कॉन्फ्लिक्ट. द थर्ड थिंग दैट अकर्स इज योर एजेंसी कॉन्फ्लिक्ट. एजेंसी कॉन्फ्लिक्ट तो आ गया, अब हमें ये डिफाइन करना है कि हाउ वी आर गोइंग टू रिमूव दैट कॉन्फ्लिक्ट. इन ऑर्डर टू रिमूव दैट कॉन्फ्लिक्ट वी हैव टू प्रोवाइड समथिंग टू योर टू आर एम्प्लॉयज, टू आर एजेंट्स. उन एजेंट्स और प्रिंसिपल के बीच में कुछ ऐसी चीज होनी चाहिए जो कि ये कम्प्लीटली क्रिएट करे कि आपकी एजेंसी कॉन्फ्लिक्ट को रिमूव करके एक हेल्दी एजेंसी रिलेशनशिप क्रिएट किया जाए. Now, whatever we do or whatever cost we incurred in order to remove that agency conflict is called your agency cost. So, how we define an agency cost? That whatever conflict is there, cost we are going to bear, whatever cost we are going to pay in order to remove the agency conflict between the principal and the agent. So, that cost is called agency cost. Let's look at some more details of agency theory. The first thing is your principal must provide how we are going to remove that agency conflict, that is to pay some cost, that agency cost. Now, how and in what form are we have our agency cost? The principal must provide incentives to the agents to act on in principal's best interest and then monitor their results. Ab hota kya hai ki we have board of directors. वी हैव शेयर होल्डर्स, शेयर होल्डर्स आपके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को इलेक्ट करते हैं. देन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो है वो बेसिकली डिसाइड कर रहे होते हैं कि जी आपकी क्या डिविडेंड पॉलिसी कितनी है. देन वी हैव के डिविडेंड पॉलिसी के अलावा जो चीजें होती हैं, लेट्स सपोज के आपकी डिविडेंड कब मिलना है, कैसे मिलना है, कितना रिटर्न आना चाहिए, आपके एम्प्लॉयज को क्या देनी, किसकी सैलरी कितनी होनी चाहिए, कौन से न्यू प्रोजेक्ट स्टार्ट करने, ये सब डिसीजंस आपके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ले रहे होते हैं. अब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का एक और बहुत इंपॉर्टेंट काम है, दैट इज मॉनिटरिंग द रिजल्ट्स. कि जब उन्होंने किसी प्रिंसिपल्स को काम दे दिया, वो प्रिंसिपल आप प्रिंसिपल एज प्रिंसिपल उन्होंने एजेंट्स को काम दे दिया, एजेंट्स वो सारा काम लेंगे और वो सब काम लेने के बाद आपको कंप्लीट रिजल्ट्स देंगे. क्या वो रिजल्ट्स अकॉर्डिंग टू जो डिफाइंड चीजें हैं उनके अकॉर्डिंगली है या नहीं है? अगर तो नहीं है, ये अब डिफाइन करना कि क्या वो उनके अकॉर्डिंग है या नहीं है, वी हैव टू मॉनिटर द रिजल्ट्स. तो ये जो मॉनिटरिंग का काम है आपके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कर रहे होते हैं, डिसीजन मेकिंग के अलावा बेसिक काम वो मॉनिटरिंग कर रहे होते हैं. अब इन ऑर्डर टू रिमूव दैट कॉस्ट जिसकी हम बात कर रहे थे कि एजेंसी कॉन्फ्लिक्ट एग्जिस्ट करता है, उस एजेंसी कॉन्फ्लिक्ट को रिमूव करने के लिए कुछ एजेंसी कॉस्ट होती है. वो एजेंसी कॉस्ट किस फॉर्म में होती है? वो आपके डिफरेंट इंसेंटिव्स होते हैं. अब इंसेंटिव्स इंक्लूड योर स्टॉक ऑप्शंस, योर परक्विजिट्स, योर बोनसेस. आप किसी भी डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के लिए, डिफरेंट कामों के लिए अपने एम्प्लॉयज को बोनसेस दे सकते हो. इसके अलावा आप अपने स्टॉक ऑप्शंस, स्टॉक ऑप्शंस का मतलब ये होता है कि आपके आप अपने एम्प्लॉयज को ये कहो कि जी आप अगर ये एक सर्टन प्रोजेक्ट है, ये गोल है, इसको अचीव करोगे, हमारे अगर इस साल के प्रॉफिट इतने हुए या आपकी शेयर प्राइस इतनी इंक्रीज हुई, शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन हुई, तो हम क्या करेंगे कि हम उनको एक सर्टन अमाउंट ऑफ आपको शेयर्स दे देंगे, आपको ऑर्गेनाइजेशन के शेयर्स दे देंगे. देन यू विल बी द पार्ट ऑफ द पार्ट ऑफ द प्रिंसिपल सीट, विल बी द पार्ट ऑफ योर शेयर होल्डर्स, द ओनर्स ऑफ द कंपनी. परक्विसिट्स जो कि जिनको हम पर्क्स भी कहते हैं, तो बहुत डिफरेंट किस्म की पर्क्स हैं. फॉर एग्जांपल इफ यू टॉक अबाउट डिफरेंट मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, अगर हम मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की बात करें तो उन मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में एक जनरल इलेक्ट्रिक की एग्जांपल लेते हैं. जनरल इलेक्ट्रिक या जनरल मोटर के जो सीईओ थे उनका बहुत डिफाइंड था कि उन्होंने एक लेवल पे आके इस 1990
कुछ 1990s में उन्होंने ज्वाइन किया था, और उसके बाद 2000 तक उन्होंने जनरल इलेक्ट्रिक को कहां से कहां पहुंचा दिया था। उसके फाइनेंशियल रिटर्न्स वर द हाईएस्ट। उस बंदे ने एज सीईओ क्या किया कि एज सीईओ उस बंदे ने अपना काम कंप्लीट किया और उसके रिटर्न में कुछ लिया। जब सीईओ की बात हम करते हैं, दैट इज योर चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, ही और शी इज एन एम्प्लॉय ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन। वो आगे से उसके डिफरेंट एम्प्लॉयज होते हैं और एम्प्लॉयज को वो डील कर रहा होता है। उसका फोकस ये होता है कि किसी ना किसी तरीके से आपके फर्म्स के गोल्स को अचीव किया जाए। अब वो जो उसने अपने लिए किया क्या कि अपने लिए एक सर्टेन डिफाइन की चीजें कि जी मुझे एक गाड़ी चाहिए, मुझे ऐसा ऑफिस चाहिए, मुझे घर चाहिए उसके रिटर्न। तो व्हेनेवर यू अप्लाई फॉर एन ऑर्गेनाइजेशन कहीं पे भी एज एन एम्प्लॉय, तो आपने देखा होगा कि एम्प्लॉयज को साथ डिफरेंट इंसेंटिव्स दिए जाते हैं। एम्प्लॉय को गाड़ी दी जाती है किसी एक सर्टेन पोस्ट के साथ, उसको उसका बेस्ट ऑफिस दिया जाता है, उनको घर दिया जाता है। जैसे हम गवर्नमेंट पोस्ट देख रहे हैं तो गवर्नमेंट पोस्ट के साथ उनको घर भी मिल रहा होता है, गाड़ी मिल रही होती है। ये जो एक्स्ट्रा इंसेंटिव्स होते हैं ये एक्चुअली में इसलिए दिए जा रहे होते हैं ताकि एम्प्लॉयज रिलैक्स हो अपने उन गोल्स के ऊपर। कि आपका गोल एज एन एम्प्लॉय जो मैंने डिफाइन किया था वो क्या था कि जी हमें गाड़ी चाहिए, हमें सैलरी चाहिए, हमें घर चाहिए, हमारी अपनी फैमिली फ्रेंड्स के लिए टाइम होना चाहिए। वो आपके डिफाइंड टाइम्स, आपको डिफरेंट क्लब्स की मेंबरशिप दे दी जाती है, वो जो मेंबरशिप दे दी जाती है और एक्स्ट्रा बेनिफिट्स दिए जाते हैं, इसीलिए दिए जाते हैं कि आप अपने उन गोल्स को छोड़ दो। ये गोल का जिम्मा भी आपकी फर्म ने ले लिया, आपके प्रिंसिपल, आपके ओनर्स ने ले लिया। आप सिर्फ ये फोकस करो कि ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को कैसे, तो मेरी ये टेंशन खत्म होगी एज एन एम्प्लॉय। अगर मुझे गाड़ी मिल रही है, मुझे घर मिल रहा है, मुझे फैमिली फ्रेंड्स के लिए टाइम मिल रहा है, मुझे डिफरेंट क्लब्स की मेंबरशिप मिल रही है, मेरी ये टेंशन खत्म। मुझे नहीं जरूरत कि मैं देखूंगा मुझे गाड़ी कहाँ से मिलेगी, घर कहाँ से मिलेगा। मेरा फोकस क्या होगा कि मैं ज्यादा से ज्यादा काम करूँ, बेहतर से बेहतर करूँ। शायद आज छोटी गाड़ी मिली तो शायद इससे बड़ी गाड़ी मिल जाए। तो फोकस ये जो शिफ्ट ऑफ योर गोल्स है कि आप यहाँ से शिफ्ट कर दो कि गोल्स अपने यहाँ से कि जी मुझे गाड़ी चाहिए से गाड़ी है अब इससे अच्छी चाहिए। तो जो गोल शिफ्ट होता है वो आपको फोकस करता है, आपको मोटिवेट करता है एक्चुअल में। तो ये इंसेंटिव्स इसलिए दिए जाते हैं टू मोटिवेट योर एजेंट्स इन ऑर्डर टू वर्क इन प्रिंसिपल्स बेस्ट इंटरेस्ट। सो इसलिए इंसेंटिव्स दिए जाते हैं। सो दिस इज वन ऑफ द एग्जांपल। इसी तरह और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन, इवन इंक्लूडिंग इन पाकिस्तान, अगर आप देखें तो जितने आपके सीईओ होते हैं, अब तो कुछ प्राइवेट बिजनेसेस हैं, अगर सीईओ होते हैं आपके डिफरेंट एम्प्लॉयज होते हैं, उनको डिफरेंट बेनिफिट्स दिए जाते हैं। नाउ लेट्स लुक एट अनदर टॉपिक, दैट इज योर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। जब हमने शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन डिफाइन किया था तो हमने एक चीज उसमें डिफाइन की थी कि शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन आपका अल्टीमेट गोल है, जो कि वैल्यू क्रिएशन, शेयर प्राइस इंक्रीज करता है। अब वो बहुत सारी चीजें इंक्लूड कर लेते हैं, आपका अर्निंग पर शेयर, आपके प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, आपके रिस्क, लॉसेस, एवरीथिंग। लेकिन एक चीज और भी वो इंक्लूड करता है, दैट इज योर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। आपने अमूमन सुना होगा कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। बट कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी इज, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बेसिकली इज द इंटीग्रेशन ऑफ योर बिजनेस एंड इट्स ऑपरेशंस इन ऑर्डर टू टेक केयर ऑफ द चॉइसेस ऑफ योर स्टेक होल्डर्स। ठीक है, कीपिंग इन व्यू द स्टेक्स ऑफ योर स्टेक होल्डर्स, आपके जितने वो सब लोग जो कि आपके स्टेक होल्डर्स हैं, फॉर एग्जाम्पल योर कस्टमर्स, योर सप्लायर्स, योर एम्प्लॉयज, द जनरल पब्लिक, इवन योर एनवायरमेंट, योर कम्युनिटी, ऑल दीज थिंग्स आर योर स्टेक होल्डर्स। क्यों? क्योंकि आपके किसी भी ऑपरेशन, किसी भी काम से दे आर एट स्टेक। उनकी वो किसी भी स्टेक पे हो सकते हैं, उनको कोई रिस्क होता है, कोई प्रॉब्लम हो सकती है उनको। तो वो जो रिस्क और जितनी चीजें इंक्लूडेड होती हैं वो आपकी कंपनी की परफॉर्मेंस को अफेक्ट कर रही होती है। तो इस तरीके से कंपनी कॉरपोरेशन आर वर्किंग इन अ बेस्ट मैनर, इन ऑपरेटिंग देयर सेल्फ इन अ बेस्ट मैनर इन ऑर्डर टू कीप सेफ देयर स्टेक ऑफ देयर स्टेक होल्डर्स। और ये चीजें इनकी पॉलिसीज एंड एक्शंस के अंदर रिफ्लेक्ट होनी चाहिए। सो ये आपको बेस्ट डिफाइन करता है आपकी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को कि आपकी जो कॉर्पोरेशन है, आपकी फर्म्स हैं, दे आर सोशली रिस्पॉन्सिबल इन ऑर्डर टू मेक देयर सेल्फ ऑपरेशन, इन ऑर्डर टू अर्न देयर प्रॉफिट्स, इन ऑर्डर टू मेक देयर ऑर्गेनाइजेशन अ बेटर वन, दे आर ऑल्सो टेकिंग केयर ऑफ द जनरल पब्लिक, दे आर ऑल्सो टेकिंग केयर ऑफ द व्यूज ऑफ द स्टेक्स ऑफ द रिस्क ऑफ योर जनरल पब्लिक, योर कस्टमर्स, योर एम्प्लॉयज एंड ऑल अदर पीपल विच आर बींग अफेक्टेड बाय द ऑपरेशन ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। एंड दिस शुड बी रिफ्लेक्टेड इन योर एक्शंस एंड पॉलिसीज। इवन द स्ट्रेटेजिक विजन जब किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का लिखा जाता है उसमें क्लियरली डिफाइंड होता है कि मोस्ट ऑफ द टाइम ऑर्गेनाइजेशन फोकस कर रही होती है कि सोशली रिस्पॉन्सिबल कैसे हो। कुछ और चीजें देख लेते हैं सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की, जिसके अंदर जैसे हम ये कहते हैं कि वेल्थ मैक्सिमाइजेशन आपका अल्टीमेट गोल है, तो वेल्थ मैक्सिमाइजेशन डज नॉट स्टॉप इट, कि आपके सोशली कंपनी ऑर्गेनाइजेशन को डज नॉट स्टॉप द ऑर्गेनाइजेशन फॉर बीइंग सोशली रिस्पॉन्सिबल। तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन सोशली रिस्पॉन्सिबल भी होती है और साथ साथ वेल्थ मैक्सिमाइजेशन को फोकस भी करती है। इसके लिए डिफरेंट तरीके हैं, वो मैं आपको एक और एग्जाम्पल देती हूँ कि किस तरीके से आपकी ये चीजें फोकस होती है। लेट्स सपोज अज्यूम द फर्म और द ऑर्गेनाइजेशन एज प्रोड्यूसिंग द गुड्स
एंड द सर्विसेज एंड द सोशल गुड्स एज वेल. तो आपकी जनरल गुड्स भी प्रोडक्ट में बना रही होती है और आपकी सोशल गुड्स भी प्रोवाइड कर रही होती है. सो व्हेन वी से दैट शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन इज एन अल्टीमेट गोल ऑफ द फर्म, दैट वी से दैट इट इज एन अप्रोप्रिएट गोल इन गवर्निंग द फर्म अलॉन्ग विद सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. क्योंकि सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी एक न्यू कॉन्सेप्ट है जो कि डेवलप हुआ और फिर कहा गया कि इसका फोकस आपका शिफ्ट कर सकता है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की तरफ. लेकिन आजकल की कॉरपोरेशन शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन को अल्टीमेट गोल बनाती है और उसके साथ साथ आपकी अपने आप को सोशली रिस्पॉन्सिबल भी बनाती है. फॉर एग्जाम्पल, वेन वी हैड एन अर्थक्वेक ऑफ 2005 इन पाकिस्तान, तो आपके MCB ने, आपके और बैंक्स ने, आपकी डिफरेंट बड़ी ऑर्गेनाइजेशन और एनजीओ ने, क्या एनजीओ तो खैर नॉर्मली सोशल रिस्पॉन्सिबल होती है, लेकिन डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन और कॉर्पोरेशन ने, इवन अगर आप अभी देखें कहीं भी अर्थ कोई आता है या कहीं भी कोई भी चीज आती है, तो वो क्या करते हैं कि उनका फोकस ये होता है कि वो आपकी सोशली रिस्पॉन्सिबल भी हो. जिस तरह के MCB ने पता नहीं कितने मिलियन, 15 मिलियन और 5 मिलियन कुछ अमाउंट रुपीज थी जो कि उन्होंने दे दिए थे, डेडिकेट कर दिए थे टू द अर्थक्वेक विक्टिम्स. ये दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. सिमिलरली अगर आप टेलीनॉर के देखें तो टेलीनॉर की एक बेस्ट एग्जाम्पल है, वो क्या करते हैं कि उन्होंने एक पाकिस्तान कुछ था ऐसा कि इंडिविजुअल पाकिस्तान इंडिविजुअल एज एन इंडिविजुअल आप पाकिस्तान के लिए क्या कर सकते हो, वो जो उनका एक पूरा प्रोग्राम चला था कि एज एन इंडिविजुअल आप पाकिस्तान के लिए क्या कर सकते हो, तो वो एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की तरफ है. अब वो अपना प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन कर रहे हैं, इस सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी से क्या हुआ, उनके इमेज अच्छा हुआ, मोस्ट ऑफ द मोर एंड मोर पीपल वर गोइंग टूवर्ड्स टेलीनॉर. तो वो अपने प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन के साथ साथ अपने सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी करते हैं. लेट्स लुक एट अनदर टॉपिक जिसका मैंने लास्ट लेक्चर में भी डिफाइन किया था एट द एंड, दैट ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द फाइनेंशियल मैनेजमेंट फंक्शन. जो अभी तक हमने पढ़ा है कि व्हाट इज फाइनेंशियल मैनेजमेंट, क्या गोल ऑफ द फर्म होता है, शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, एजेंसी थ्योरी एंड इवन द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ऑल दीज थिंग्स फॉर्मुलेट टूगेदर टू फॉर्म द मेजर फाइनेंशियल मैनेजमेंट फंक्शन विद इन एन ऑर्गेनाइजेशन. तो लेट्स लुक एट दिस थिंग दैट वी हैव बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स. These board of directors are being elected by your shareholders at annual general meeting. आपके annual general meeting में क्या होता है कि आपके board of directors को select किया जाता है, election किए जाते हैं, those elections, one share is equal to one vote. तो voting की जाती है, उसके बाद आपके board of directors select होते हैं. वो board of directors आपका president select करते हैं. President आपके board of directors को head करता है. अब वही president आपका CEO, chief executive officer भी हो सकता है, और आपका president किसी और बंदे को by से हायर कर सकता है एज चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, दैट एक्ट एज एन एजेंट. सो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आपके प्रेसिडेंट को सिलेक्ट करते हैं एंड दैट प्रेसिडेंट जो है वो आपके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर को या खुद होता है या बाहर से हायर करता है. इसके बाद हमारे पास एक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के अंडर हमारे पास कुछ डिफरेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं. जैसे वी हैव डिपार्टमेंट फॉर द वाइस प्रेसिडेंट फॉर ऑपरेशंस, वी हैव वाइस प्रेसिडेंट ऑफ फाइनेंस, वी हैव वाइस प्रेसिडेंट ऑफ मार्केटिंग. सिमिलरली वी हैव वाइस प्रेसिडेंट ऑफ HR डिपार्टमेंट, वी हैव वाइस प्रेसिडेंट ऑफ सप्लाई चेन मैनेजमेंट. हमारा फोकस कहाँ होगा? हमारा फोकस होगा वाइस प्रेसिडेंट ऑफ फाइनेंस पे. वाइस प्रेसिडेंट ऑफ फाइनेंस किन किन चीजों को देखता है, लेट्स लुक एट दिस थिंग कि वाइस प्रेसिडेंट ऑफ फाइनेंस किन किन चीजों को देखते हैं. दो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ फाइनेंस के नीचे जो फाइनेंस डिपार्टमेंट है उसके अंडर हमारे पास दो आते हैं. द फर्स्ट वन इज ट्रेजरर एंड अनदर वन इज कंट्रोलर. आपका जो ट्रेजरर होता है या ट्रेजरी डिपार्टमेंट होता है, व्हाट दे डील विद इज दे डील विद द कैपिटल बजटिंग, द कैश मैनेजमेंट, द फोरकास्टिंग, द फाइनेंशियल एनालिसिस, फाइनेंशियल प्लानिंग, ये सब चीजें आपके ट्रेजरी डिपार्टमेंट में आती है. और हमारा कंट्रोलर होता है, कंट्रोलर डिपार्टमेंट बेसिकली आपके अकाउंटिंग के साथ डील करता है कि कॉस्ट अकाउंटिंग कैसे होगी, कॉस्ट मैनेजमेंट कैसे होगी, जनरल लेजर कैसे बनाना है, गवर्नमेंट डिफरेंट रिपोर्टिंग कैसे करनी है, इंटरनल ऑडिट कैसे करना है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कैसे बनानी है, बजट्स कैसे बनाने, फोरकास्टिंग कैसे, ये सब आपके कंट्रोलर का पार्ट होता है. इस कंट्रोलर के पूरे पार्ट के अंदर आपकी फाइनेंशियल मैनेजमेंट का फंक्शन बहुत मिनिमम होता है, बट मैक्सिमम फोकस जो है वो ट्रेजरी डिपार्टमेंट में होता है, जिसके अंदर वो आपके देखते हैं कि कैपिटल बजटिंग, कैश मैनेजमेंट, इनके फंक्शंस क्या होंगे. और हम जितना कुछ भी पढ़ेंगे वो बेसिकली आपके ट्रेजरी डिपार्टमेंट के अंदर आ रहा होगा. सो यहाँ पे आपके फाइनेंशियल मैनेजमेंट की कहाँ एग्जिस्ट करती है प्रैक्टिकली ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तो उसका फंक्शन यहाँ डिफाइन होता है. Now let's look at business environment in detail. There are four basic forms of business organization. We have sole proprietorship, we have partnership, we have corporations, and then we have limited liability corporation or limited liability company. Let's look at sole proprietorship. Sole proprietorship basically is the most simplest form of business.
जिसके अंदर आप ये कहते हैं कि कोई इंटरप्रेन्योर, कोई भी बंदा जो कि खुद एक शॉप स्टार्ट कर रहा है, वो बंदा जो कि रेडी लेके जा रहा है, वो बंदा जो कि सिंगल एक सिंपल सा बिजनेस स्टार्ट कर रहा है, वो आपका सोल प्रोप्राइटर होता है. नॉर्मली हम इसको एंटरप्रेन्योर भी कहते हैं, लेकिन देयर एग्जिस्ट अ डिफरेंस बिटवीन अ सोल प्रोप्राइटर एंड एंटरप्रेन्योरशिप इन अ डीप सेंस. नाउ लेट्स लुक एट हाउ अ सोल प्रोप्राइटरशिप वर्क. वी हैव एज आई सेड दैट इट्स द मोस्ट सिंपलेस्ट फॉर्म. Why it is the most simplest one? Because we have just single owner in it. For example, अगर आप कोई business start करने चाह रहे हो तो आप एक single owner होंगे. इसमें कोई complexities नहीं. You have some goal. You are there. You have some goal. You have some capitals and funds to invest. आप invest करते हो, अपना aim define करते हो, आपको पता है आपने ऐसे करना, planning करते हो और आप investment करके अपना business start कर देते हो. It has a very low setup cost. अगर आपने एक business simple सा business start करना है, जिसको हम simple ownership कहते हैं, वो आप क्या करोगे, आपने दुकान स्टार्ट करनी है, आपको जितना कैपिटल चाहिए, 1 लाख रुपया, 2 लाख, 5 लाख, 10 लाख, जो भी होगा वो सब आपने अपने करना है. एंड नॉर्मली इतनी बड़ी बड़ी कॉस्ट आपके सिंगल ओनर के बिजनेस में नहीं होती. वो सिंगल ओनर जो है वो सिंपलेस्ट कॉस्ट के साथ और लो कॉस्ट के साथ ही शुरू करता है. देन वी हैव क्विक सेटअप. इसका कोई इतना लॉन्ग प्रोसीजर्स नहीं होते कि आप कोई लीगल फॉर्मिंग्स के अंदर जाएं या आपने आप बिजनेस को रजिस्टर ऐसे कराना है, ऐसे करना है. और इसी क्योंकि लीगल रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट होती है, पर जरूरी नहीं. आप एक दुकान स्टार्ट करो तो जरूरी नहीं है कि आप उस दुकान को बिजनेस को रजिस्टर करवाओ. तो लेकिन रजिस्टर्ड बिजनेस भी आपके सिंगल ओनर्स के होते हैं. लेकिन इतनी लंबी चौड़ी बिजनेस के फॉर्म्स में आपको नहीं जाना पड़ता, ना ही आपकी कोई सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है उससे कोई डिटेल इन्फॉर्मेशन या आपको इजाजत लेनी पड़ती है. तो एक सिंपल प्रोसीजर होता है, आप जल्दी स्टार्ट कर देते हो. एक इसका एडवांटेज ये है कि सिंगल टैक्स फाइलिंग ऑन द इंडिविजुअल फॉर्म होती है कि आपके जितने भी टैक्स लगेगा आपके इस बिजनेस के ऊपर, वो सिंगल एक सिंगल एंटिटी के ऊपर जितना बिजनेस लगता है, लेट्स सपोज मैं मेरा बिजनेस है, मैंने जितनी इनकम की उस सिंपल इनकम के ऊपर मेरा टैक्स आएगा, मुझे कोई डिटेल्ड टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा. कुछ इसके डिसएडवांटेजेस हैं. लेट्स लुक एट दिस दैट वी हैव अनलिमिटेड लाइबिलिटी. ऑन द नेक्स्ट स्लाइड आई विल डिफाइन व्हाट इज अनलिमिटेड लाइबिलिटी इन डिटेल. फर्स्ट लेट्स लुक एट अनदर एडवांटेज, दैट इज हार्ड टू रेज एडिशनल कैपिटल. हार्ड टू रेज एडिशनल कैपिटल इसलिए क्योंकि लेट्स सपोज अगर आप हैं, आपने एक बिजनेस अपना स्टार्ट किया, आपकी शॉप है या आपका कोई और सिंगल ओनर बिजनेस है, तो उसके अंदर आपका अपना जिम है, आपने उस जिम को स्टार्ट तो कर दिया, आपको कैपिटल और चाहिए, किससे लेंगे आप? यू हैव टू गो टू द बैंक, उनसे आपको करना. अब बैंक के फिर आपको कुछ मॉर्गेज रखवाना पड़ेगा, कुछ और चीजें फाइनिंग देनी पड़ेंगी, और बैंक जो है वो सिंगल ओनर्स को और इस तरह के अनरजिस्टर्ड बिजनेस को पैसे देने में थोड़े से रिलक्टेंट होते हैं. इसके अलावा आप क्या कर सकते हो कि आप ये नहीं करोगे तो आप अपने किसी फ्रेंड से मांग लोगे, अपने अबू से मांग लोगे, अपने घर वालों से, अपने दोस्तों से, कहीं ना कहीं से आप पैसे लेकर आओगे, जो कि एक थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक थिंग है. इसके अलावा आपका ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप डिफिकल्टीज भी है कि आप अपना सिंगल ओनरशिप हो, आपका अपना बिजनेस आप उठा के किसी और को बिजनेस देना थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है, क्योंकि उसके अंदर आपकी फिर कुछ लीगल प्रोसीजर्स हो जाते हैं कि जी ये जमीन है, ये घर है, ये जगह है, ये बिल्डिंग है, ये शॉप है, इसको हमने ट्रांसफर करना है. फिर उसकी ट्रांसफर की जो डिफरेंट पॉसिबिलिटीज होती है, या कोई आपका बिजनेस खरीदना चाहे ना खरीदना चाहे, तो वो उसको लिक्विडिटी उसमें थोड़ी सी कम हो जाती है. लेट्स लुक एट अनलिमिटेड लाइबिलिटी. Unlimited liability means that owner can be held personally accountable for the business debt. अब इसमें क्या है कि आपके जितने भी बिजनेस के अंदर जो भी डेट है, फॉर एग्जाम्पल मेरा अपना जिम है, जिम के लिए मैंने जितनी भी मशीन्स ली थी वो किसी से मैंने पैसे उधार लेकर की थी. अब वो जितना भी डेट है, मैं अगर वो पे नहीं कर सकती है सिंगल ओनर, तो भी मेरे ऊपर ही ये लाइबिलिटी है कि किसी ना किसी तरीके से मैंने वो करना है, अदरवाइज आई विल बी हेल्ड अकाउंटेबल और मुझे जेल भी हो सकती है उसके लिए. तो उसके लिए बहुत सारा इसके अंदर थोड़ा रिस्क इन्वॉल्व होता है कि अनलिमिटेड लाइबिलिटी है कि कोई भी लॉस होगा, अगर गेन्स होंगे वो सारे के सारे मेरे, लेकिन जितने भी लॉसेज होंगे वो भी सारे मुझे खुद बेयर करने पड़ेंगे, कोई और मेरा पार्टनर या कोई और मेरा हिस्सेदार नहीं है, सब डेट्स सब लॉसेज मुझे खुद बेयर करने पड़ेंगे. दिस इज योर अनलिमिटेड लाइबिलिटी. Now let's look at another form of partnership. That's a business form in which two or more individual act as owners. इसमें two या दो से ज़्यादा लोग हो सकते हैं. Minimum requirement of being into a partnership form, a business form is two partners. आपके minimum two और maximum आपके 20 partners हो सकते हैं within a partnership firm. There are two different types of partnership: general liability and your general liability partnership or limited partnership. Now, general partnership में क्या होता है कि all the partners are unlimited, have unlimited liabilities. अब general partnership का मतलब ये कि general आपके general partners होते हैं, सारे के सारे partners आपके general होते हैं, उन सब के ऊपर unlimited liability होती है. Means कि जितना भी business में loss होगा या business के कोई भी debts होंगे, वो सारे के सारे bear कौन करेगा? आपका अपने
जनरल आपके अपनी जनरल पार्टनर हर पार्टनर के ऊपर अलग से लाइबिलिटी आएगी एंड आर लाइबल फॉर ऑल द ऑब्लिगेशंस ऑफ द पार्टनरशिप. जितनी भी ऑब्लिगेशंस है, कोई डेट है या अगर आपने नया प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है उस प्रोजेक्ट के कोई डेट्स हैं, उस प्रोजेक्ट के कोई लॉसेज हैं, वो सारे के सारे आपके पार्टनर्स इक्वली बेयर करते हैं और सबके सब पार्टनर्स अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है. सपोज ये कर लेते हैं, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं. इसकी बेस्ट एग्जाम्पल ये है कि लेट्स सपोज आपके पास एक बिजनेस, आप पार्टनरशिप बिजनेस है, उस पार्टनरशिप बिजनेस में आप एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करते हो. वो प्रोजेक्ट की जो प्लानिंग की गई थी वो सबने की, उसमें आपके सारे चार पार्टनर्स थे, चार के चार पार्टनर जो है वो जनरल पार्टनर्स थे, उन सारे के सारे पार्टनर्स ने बीच में इन्वेस्टमेंट की, उस प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया, प्लानिंग की, लेकिन कहीं ना कहीं जाके वो प्रोजेक्ट फेल हो जाता है. किसी साल बाद, डेढ़ साल बाद वो प्रोजेक्ट फेल हो जाता है. जितनी इन्वेस्टमेंट थी वो सारी की सारी डूब गई. जितने एसेट्स से उन सबको बेचने के बाद आपके पास जो बचा कुछ पैसे आते हैं वो से तो आप अपनी ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट नहीं उसमें डाल सकते. ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट भी वो आपकी कंप्लीट नहीं करके देता. सपोज तो आपने किया ये हुआ था कि जितनी जनरल इन्वेस्टमेंट थी आपने डिफरेंट उस प्रोजेक्ट के लिए रिसोर्सेज लिए थे, डिफरेंट जगह से डेट लिया था, किसी ने अपने दोस्त से लिया था, अब एक ने अपने दोस्त से लिया था, बाकी किसी ने बैंक से लिया था, किसी ने कहाँ से लिया कि अपनी कुछ एक प्रोजेक्ट स्टार्ट कर दिया था. अब वो सारे के सारे पार्टनर जब बिजनेस खत्म हुआ है तो उन सब के ऊपर जितनी भी लाइबिलिटी, जो भी उसके एसेट्स रहेंगे उन बेचने के बाद, उनके बाद जो पैसे आए वो उनकी अपनी इनकम कभी कंप्लीट नहीं कर रहा. वो क्या करते हैं कि जितने क्रेडिटर्स उनको जितने जितने पैसे होते हैं वो दे देते हैं, लेकिन उसके बाद भी उनका डेट रह जाता है. वो जो डेट अमाउंट रह जाती है वो कंप्लीट किसने करनी? इन पार्टनर ने. चाहे वो अपनी पर्सनल इनकम डाल के करें, कोई और प्रोजेक्ट स्टार्ट करें, कुछ भी करें, इट ऑल डिपेंड्स ऑन योर पार्टनर्स, कि आपके पार्टनर्स वो किस तरीके से वो पैसा लेकर आएंगे और कंप्लीट करेंगे. दिस इज योर अनलिमिटेड लाइबिलिटी. और जनरल पार्टनरशिप के अंदर नॉर्मली ऐसा ही होता है. देन द सेकेंड फॉर्म वी हैव, सेकेंड टाइप ऑफ पार्टनरशिप वी हैव इज लिमिटेड पार्टनरशिप. लिमिटेड पार्टनरशिप में वी हैव टू काइंड ऑफ पार्टनर्स. कुछ आपका एक जनरल पार्टनर होता है और बाकी आपके लिमिटेड पार्टनर्स होते हैं. लिमिटेड पार्टनर्स हैव लाइबिलिटी लिमिटेड टू देयर कैपिटल कॉन्ट्रीब्यूशन. दैट मीन्स कि आपकी लिमिटेड लाइबिलिटी होती है उनकी. लेट्स सपोज आपके चार पार्टनर्स थे, उनमें से एक जनरल पार्टनर है और बाकी आपके तीन के तीन लिमिटेड पार्टनर्स हैं. अब लिमिटेड पार्टनर्स का क्या है कि जी सपोज कि 40,000 पे इन्वेस्टमेंट किए, 10,000 हर पार्टनर ने इन्वेस्टमेंट किए, फोर पार्टनर्स फोर इन्वेस्टमेंट, 40,000 की इन्वेस्टमेंट, 10,000 पे हर बंदे ने इन्वेस्ट किया. सपोज वही प्रोजेक्ट स्टार्ट होता है, प्रोजेक्ट उसी इन्हीं पैसे को लेके कोई नया बिजनेस स्टार्ट होता है. इस नए बिजनेस के अंदर आपकी कोई थोड़े से लॉसेस हो जाते हैं. वो जो लॉसेस होते हैं ना, जितना कंट्रीब्यूट किया हुआ था हर लिमिटेड लाइबिलिटी वाले पार्टनर ने, जिस लिमिटेड पार्टनर ने जितना जितना कंट्रीब्यूट किया हुआ था वो उतने ही लॉसेस करेगा. लेट्स सपोज कि हर एक के पास 10% इन्वेस्टमेंट थी, 10 आपकी, या आपके 20% इन्वेस्टमेंट थी, 20% इसने इन्वेस्ट किया, 20 इसने. तो वो जो आपके चार पार्टनर्स थे, सपोज जो हम पहले एग्जांपल ले रहे थे कि चार पार्टनर्स हर एक ने 10,000 पे इन्वेस्ट किया हुआ है, वो जो 10,000 पे इन्वेस्ट किया, दैट मीन्स 25% इन्वेस्टमेंट हर बंदे ने की हुई है. तो वो जो 25% इन्वेस्टमेंट की है, तो जो भी ओवरऑल लॉस होगा उसका 25% लॉस पार्टनर वन, 25% लॉस बेयर करेगा पार्टनर टू, 25% लॉस बेयर करेगा पार्टनर थ्री. दैट मीन्स कि उनको उस साल के लिए जितना रिटर्न मिल रहा था उतना रिटर्न नहीं मिलेगा. लेकिन जो आपका एक पार्टनर जो कि जनरल पार्टनरशिप है, वो 25% लॉस तो लेगा ही लेगा, लेकिन इसके अलावा कोई भी डेट है, कोई भी पेमेंट करनी है, वो विदाउट कॉन्ट्रीब्यूशन फ्रॉम लिमिटेड पार्टनर, वो आपका खुद इन्वेस्टमेंट करके, खुद पर्सनली कहीं से भी करके वो कंप्लीट करेगा आप. अब ये देख लेते हैं कि कुछ एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ पार्टनरशिप क्या है. इट कैन बी सिंपल. आप सिंपलेस्ट रखो, आप दो चार पार्टनर्स रखो. अगर आप 20 पार्टनर्स रखोगे तो थोड़ी कॉम्प्लेक्स फॉर्म में आ जाती है, लेकिन ये थोड़े सिंपलेस्ट फॉर्म में भी इसको आप एग्जिस्ट कर सकते हैं. आपकी पार्टनरशिप जो कि पाकिस्तान की केस में अगर आप देखो तो काफी जगह आपने देखा होगा दो या चार या पांच, इससे ज्यादा पार्टनर्स नहीं होते. इसकी लो सेटअप कॉस्ट होती है पर हायर देन द सोल प्रोप्राइटरशिप. आपकी सोल प्रोप्राइटरशिप में बहुत कम कॉस्ट होती है लेकिन उससे थोड़ी ज्यादा आपकी पार्टनरशिप होती है. लेकिन जब हम इससे और फॉर्म्स ऑफ बिजनेस कॉर्पोरेशन या बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो उनसे उनसे कंपेरिजन में आपकी सेटअप कॉस्ट थोड़ी लो होती है. देन वी हैव रिलेटिवली क्विक सेटअप. इसमें भी एक पार्टनरशिप में हर रिक्वायरमेंट है, लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं. आपको अपना बिजनेस रजिस्टर कराना पड़ता है, रजिस्टर पार्टनरशिप होती है. आपको बैंक अकाउंट खोलना पड़ता है, बैंक अकाउंट के अंदर जो लीगल रिक्वायरमेंट्स होती हैं आपके चार पार्टनरशिप, उनके साइंस, उनकी कुछ चोरी जो इतनी थोड़ी बहुत चीजें हैं, इन सबको डिफाइन करना थोड़ा सा
थोड़ा सा एज कम्पेयर टू सोल प्रोप्राइटरशिप मुश्किल होता है, लेकिन रिलेटिवली एज कम्पेयर टू कॉरपोरेशन थोड़ा इजी होता है. इसके अलावा ये कि इसके अंदर लिमिटेड लाइबिलिटी फॉर लिमिटेड पार्टनर्स, अगर आप आपके 20 पार्टनर्स रख रहे हो तो जिनमें से चार जनरल है और बाकी 16 के 16 आपके पार्टनर जो है वो लिमिटेड है, तो वो लिमिटेड पार्टनर्स आपके क्या करते हैं कि आपकी उनकी लिमिटेड पार्टनरशिप है तो लिमिटेड लाइबिलिटी होगी उनकी, उनको सब कुछ बेयर, सब लॉसेस या सब डेट, सब ऑब्लिगेशन पे नहीं करनी पड़ती. अब अगर हम इसके डिसएडवांटेजेस को देखें तो डिसएडवांटेजेस में आपके डिफिकल्ट टू रेज एडिशनल कैपिटल, तो डेफिनेट पॉइंट है कि आपके एक तो अनलिमिटेड लाइबिलिटी आपके जनरल पार्टनर्स के लिए, क्योंकि जितने भी जनरल पार्टनर्स हैं वो अनलिमिटेड, उनकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है. देन वी हैव डिफिकल्ट टू रेज एडिशनल कैपिटल, तो एडिशनल कैपिटल जितना भी होता है जो भी है वो आपके पार्टनर ने खुद इन्वेस्टमेंट करनी है, आपके सोल प्रोप्राइटर ने, आपके पार्टनरशिप फर्म, इन दोनों के अंदर यही प्रॉब्लम है कि आपको एडिशनल कैपिटल खुद इन्वेस्ट करना होता है. बट सोल प्रोवाइडर से थोड़ा इजी होता है क्योंकि सोल प्रोवाइडर में सिंगल ओनर होता है, पार्टनरशिप में चार लोग हैं, अगर हमें 10,000 रुपया सिंगल ओनर में चाहिए तो सिंगल ओनर ही पे करेगा, लेकिन जब पार्टनरशिप है तो 10,000 रुपये में चार लोगों में डिवाइड होगा. देन वी हैव ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप इज वेरी डिफिकल्ट, इसमें डिफिकल्टीज हैं कि आपका पार्टनर जहां से पार्टनरशिप डीड खत्म करेगा उसकी कुछ लीगल रिक्वायरमेंट्स होंगी और फिर वो ट्रांसफर करेगा कोई और पार्टनर इंक्लूड करने के लिए, तो एडिशन ऑफ पार्टनर एंड रिमूविंग ऑफ पार्टनर्स के लिए कुछ सर्टन लीगल प्रोसीजर्स हैं जो कि फॉलो करने पड़ते हैं. सो दिस इज योर समरी फॉर पार्टनरशिप. देन वी हैव बिजनेस एनवायरमेंट के अंदर थर्ड फॉर्म ऑफ बिजनेस, कॉरपोरेशन. थर्ड फॉर्म ऑफ बिजनेस फॉर्म इज योर कॉरपोरेशन. अब अगर आप कॉरपोरेशन को देखें तो दिस इज लीगली सेपरेट फ्रॉम इट्स ओनर, जो कि हम पहले डिफाइन कर चुके हैं कि मॉडर्न कॉरपोरेशन क्या है. सेपरेट, देयर एग्जिस्ट अ सेपरेशन बिटवीन योर ओनर्स एंड योर मैनेजमेंट. आपके जितने भी कॉरपोरेशन है वो लीगल फॉर्म होते हैं, लीगल एंटिटी होते हैं. इट्स अ लीगल एंटिटी और एन आर्टिफिशियल लीगल एंटिटी दैट कैन हैव एसेट्स एंड लाइबिलिटीज एंड दैट कैन ओन एसेट्स एंड लाइबिलिटीज. तो एंटिटी होती है लीगल एंटिटी, पर एन आर्टिफिशियल लीगल एंटिटी, एक प्रॉपर फॉर्म ऑफ कॉरपोरेशन फॉर्म की जाती है जो कि ओन करती है आपके लोगों को भी, आपके एसेट्स को भी और आपके लाइबिलिटीज को भी. इसमें जितने भी बिजनेस इनकम होती है, जितनी भी इनकम होती है वो बिजनेस फॉर्म में होती है, और जितनी बिजनेस इनकम होती है देयर इज अकाउंटेड फॉर इनकम टैक्स फ्रॉम द कॉरपोरेशन. तो जितना भी टैक्स पे किया जाता है आपकी कॉरपोरेशन के ऊपर, जो कि नॉर्मली जनरली फ्रॉम 30% 35 to 39-40%, इतना नॉर्मली टैक्स ब्रैकेट होता है आपके बिजनेस फॉर्म्स के लिए, तो उतना परसेंट जितना भी टैक्स पे करना पड़ेगा उस इनकम के ऊपर वो कॉरपोरेशन, कॉरपोरेट्स के लिए जो टैक्स डिफाइंड है वो करना पड़ेगा, जबकि सोल प्रोप्राइटर पार्टनरशिप के लिए जरा डिफरेंट होता है. अच्छा, देन वी हैव समरी फॉर द कॉरपोरेशंस. इसके अंदर डिफरेंट एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस हैं. अगर हम एडवांटेजेस के ऊपर देखें तो लिमिटेड लाइबिलिटी है. लेट्स सपोज आपके, मैंने डिफाइन किया कि शेयर होल्डर्स, आपके शेयर होल्डर्स और आपकी मैनेजमेंट डिफरेंट है. देयर एग्जिस्ट अ सेपरेशन बिटवीन योर शेयर होल्डर्स एंड योर मैनेजमेंट. तो जो शेयर होल्डर्स हैं वो सिर्फ इन्वेस्टमेंट देते हैं, उनको कोई कंसर्न नहीं है कि ऑर्गेनाइजेशन के लॉसेस क्या हो रहे हैं, डेट्स क्या है क्या नहीं है. उनका सिर्फ ये कंसर्न है कि उन्होंने इन्वेस्टेड कैपिटल देने, कैपिटल दे दिया, फंड्स दे दिए, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आगे डिसीजन बना दिए, आपके मैनेजमेंट को बता दिया, मैनेजमेंट उसके ऊपर काम करती है और आपको रिटर्न ला के देती है. यू आर नॉट लाइबल टू पे योर डेट. आप पर्सनली जाके, शेयर होल्डर्स पर्सनली जाके डेट नहीं पे करेंगे. पता चल रहा है कॉर्पोरेशन बैंक क्रप्ट होने वाली है, अपने शेयर्स बेच दिए, आप ओनरशिप लूज कर देते हो. ठीक है, तो इस तरीके से भी आपकी लिमिटेड लाइबिलिटी एग्जिस्ट करती है आपके कॉरपोरेशन के अंदर, कि आप एज एन शेयर होल्डर आपको कोई डेट पे नहीं करना, आपको कोई इस तरह का पर्सनल टैक्स पे नहीं करना, इनकम टैक्स तो पे करना होता है, लेकिन बिसाइड दैट कोई और ऑब्लिगेशन जो है वो एज कॉरपोरेशन का पार्ट आपको पे नहीं करनी पड़ती. यू आर जस्ट गिविंग योर कैपिटल एंड गेटिंग अ रिटर्न ऑन योर इन्वेस्टमेंट. देन वी हैव इजी ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप. क्यों है? क्योंकि आपका शेयर होल्डर, मैं शेयर होल्डर, मैंने एक कॉरपोरेशन के शेयर खरीदे, ठीक है, वो उठा के मैंने जाके बेच दिए एक मार्केट के अंदर, एक दिन खरीदा, चार दिन बाद में वो बेच देती है. जो चार दिन बाद मैंने बेचे हैं वो आपके, आपकी ओनरशिप ट्रांसफर हो रही है मेरे से उस बंदे को जहां पे, जिसको मैंने बेचे हैं, अब वो ओनर हो जाएगा ऑर्गेनाइजेशन का. तो वेरी इजी टू ट्रांसफर योर ओनरशिप. इसके अलावा आपकी अनलिमिटेड लाइफ होती है, कुछ डिफाइन नहीं होता कि कॉरपोरेशंस कितने टाइम तक एग्जिस्ट करेंगे. हम इसको कंसर्न, ये इसका लेते ही है कि इट्स अ गोइंग कंसर्न. गोइंग कंसर्न का मतलब ये होता है कि हम अज्यूम ये करते हैं कि जो भी कॉरपोरेशन ये फर्म फॉर्म की गई है वो आगे कंटिन्यू करेगी फॉर एवर.
तो वो जो फॉरएवर वाला कॉन्सेप्ट है वो आपका गोइंग कंसर्न का कॉन्सेप्ट है कि हम अज्यूम ये करते हैं कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन फॉरएवर रहेगी अंटिल एंड अनलेस इट इज अर्निंग प्रॉफिट फॉर द शेयर होल्डर्स. देन इट इज इजियर टू रेज कैपिटल क्योंकि आपकी कैपिटल रेज करने के लिए आपको आपकी दो फॉर्म्स हैं, या तो आप ह्यूज अमाउंट ऑफ डेट ले लो. कॉर्पोरेशन के लिए ह्यूज अमाउंट ऑफ डेट लेना थोड़ा आसान होता है क्योंकि बैंक जो है वो रजिस्टर्ड बिजनेसेस के ऊपर और अच्छी कॉर्पोरेशन को इजिली डेट दे देते हैं. बिसाइड कैपिटल रेज करने के लिए जनरल पब्लिक को शेयर इशू कर दिए, बॉन्ड इशू दिया, आपके पास कैपिटल आ जाता है एंड दैट्स मोर इजी देन गेटिंग कैपिटल और रेजिंग कैपिटल फॉर सोल प्रोप्राइटरशिप एंड पार्टनरशिप. लेट्स लुक एट द डिसएडवांटेजेस. डिसएडवांटेजेस में आपके डबल टैक्सेशन. अब डबल टैक्सेशन के क्या सिस्टम है कि फॉर एग्जांपल आपने इन्वेस्टमेंट की, एक इन्वेस्टमेंट की है कहीं पे भी अपने एज शेयर होल्डर. अब शेयर होल्डर की जो इन्वेस्टमेंट आती है, जो ओवरऑल आपकी इन्वेस्टमेंट आ गई, उसके बाद प्रॉफिट अर्न हो गए, प्रॉफिट अर्न होने के बाद एक आपकी इनकम स्टेटमेंट बनती है. वो जो इनकम स्टेटमेंट बनेगी उसमें आखिर में आके इनकम स्टेटमेंट में एक जगह आती है जहां पे आप ये करते हो, लेट्स लुक एट दिस थिंग. अब इनकम स्टेटमेंट फॉर्म कैसे होती है आपके, होते हैं जी सेल्स माइनस सीजीएस, वी हैव ग्रॉस प्रॉफिट. इस ग्रॉस प्रॉफिट के बाद जो आपके ऑपरेशन अर्निंग ऑपरेशनल इनकम आती है, ये जो ऑपरेशनल इनकम होती है इसमें से आपके इंटरेस्ट की अमाउंट माइनस की जाती है और आपके टैक्स की अमाउंट माइनस की जाती है. टैक्स अमाउंट माइनस करने के बाद आपके पास आ जाता है नेट इनकम. ये जो यहाँ टैक्स पे किया जाता है और ये जो ऑपरेशनल इनकम होती है, इस ऑपरेशनल इनकम में से आपके टैक्स को माइनस किया जाता है. दैट मीन्स कि ये आपकी बेसिक इनकम है, इस बेसिक इनकम में से आपके टैक्सेस को माइनस किया जाता है. एक दफा टैक्स यहाँ पे किया जाता है आपके इनकम के ऊपर, उसके बाद ये नेट इनकम जो है वो डिवाइड कर दिया जाता है आगे जाके आपके डिफरेंट शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है एज डिविडेंड. तो वो जो एज डिविडेंड दिया जाता है वो आपकी एज शेयर होल्डर, आपके पास क्या हो रहा था एज शेयर होल्डर, मैं लेट्स सपोज शेयर होल्डर हूँ और मेरे पास अगर एक शेयर होल्डर्स के रिटर्न आ रहा है तो वो मेरी इनकम है, उस इनकम के ऊपर भी मैं टैक्स पे करती हूँ. तो एक टैक्स तो मेरी यहाँ कट जाता है जो कि इनकम स्टेटमेंट का, एक टैक्स वो है जो कि मेरी अपनी पर्सनल इनकम के ऊपर लगेगा. तो मेरी पर्सनल इनकम के ऊपर भी टैक्स पे किया जाता है और मेरी जो इन्वेस्टमेंट के ऊपर रिटर्न आया था ऑपरेशनल इनकम उसके ऊपर भी टैक्स काटा जाता है. तो मैं डबल टैक्सेशन की प्रॉब्लम डील कर रही होती हूँ इन केस ऑफ कॉर्पोरेशन. देन इट इज मोर डिफिकल्ट टू एस्टैब्लिश, बहुत मुश्किल है इसलिए क्योंकि आपके लिए बहुत लीगल लॉन्ग लीगल प्रोसीजर्स होते हैं. आपको सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन से डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन लेनी पड़ती है, आपको देखना पड़ता है कि आपकी सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन की सम लीगल प्रोसीजर्स हैं. वो लीगल प्रोसीजर्स फॉलो करते हैं आपके कॉर्पोरेशन. अब कॉर्पोरेशन फॉर्म कैसे की जाती है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको देख लेते हैं कि इसके अंदर कैसे एग्जाम्पल है. लेट्स सपोज आपने ये डिफाइन किया, हम एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं फेसबुक की या ट्विटर की एग्जाम्पल ले लेते हैं जो कि मैंने लास्ट लेक्चर में भी दी थी. अगर आप फेसबुक को देखें तो फेसबुक के अंदर आपने एक सिंगल ओनर था, सोल प्रोप्राइटर था. सोल प्रोप्राइटर से दो पार्टनर्स थे पहले तो, और फिर उसने सिंगल ओनरशिप कर ली. सिंगल ओनर के बाद मार्क जुकरबर्ग ने ये डिफाइन किया जी हम वी आर गोइंग इन टू पब्लिक, we are going for public. A public means ke whenever we say that an organization or a firm is going public, that means they are going to issue shares. उसने क्या किया, वो शेयर्स इशू किए. इट्स नॉट एन इजी टास्क, उसके अंदर आपको अपने एसेट्स डिफाइन करने पड़ते हैं कि कितने नंबर ऑफ एसेट्स हैं आपके पास, कितना आप डेट ले सकते हो, क्या आपकी कैपेबिलिटी है, आपका ऑप्टिमल फर्म साइज क्या है. उसके बाद ये डिफाइन किया जाता है कि इस पूरे फर्म साइज के साथ साथ कितना इशू किया जाएगा, आपका ऑथराइज्ड कैपिटल एंड योर इशूइंग कैपिटल. अगर आप ये देखें कि ट्विटर की बात करें तो ट्विटर ने रिसेंटली अपने एसेट्स को डिफाइन करवाया कि जी ये हमारे एसेट्स हैं. उसने एसेट्स रिटर्न और अपने सारे एसेट्स, जितने एसेट्स थे जितने रिटर्न्स थे उन सबको डिफाइन कराया अपनी सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन जो कि यूएस में है, एग्जिस्ट करती. उनकी सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ने उनके सारे उनको चेक किया है कि ये इतने एसेट्स थे, इतने रिटर्न्स हैं, इतने पिछले प्रीवियस ईयर्स के रिटर्न हैं, और देन दे अलाउ देम टू गो पब्लिक. अब कोई भी कॉर्पोरेशन फॉर्म करने के लिए बहुत जरूरी है कि एक स्टैट्यूटरी कमेटी होती है. दैट स्टैट्यूटरी कमेटी के अंदर सबसे मेन पर्सन वो होता है जो कि अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहा होता है. लेट्स सपोज अगर मैं हूँ
मेरा आइडिया ये है कि मैंने एक कॉरपोरेशन सेटअप करना है. एक कॉरपोरेशन सेटअप करने के लिए मेरे पास एक आइडिया, मेरे पास प्लान और मेरे पास रिसोर्सेज होने चाहिए. आइडिया आ गया, प्लान बना लिया, प्लान बनाने के बाद मुझे पैसे चाहिए और पैसे से भी पहले मुझे कुछ लीगल फॉर्म्स के ऊपर जाना है. अब लीगल रिक्वायरमेंट्स जितनी भी हैं, क्योंकि हम ये कहते हैं कि कॉरपोरेशन इज अ लीगल एंटिटी, आर्टिफिशियल लीगल एंटिटी, तो हम ये वेरीफाइन करते हैं कि कुछ लीगल प्रोसीडिंग्स होंगी, कुछ लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं. उसके लिए सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन के पास जाता है. सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज इन केस ऑफ पाकिस्तान, दैट सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान. तो मैंने अगर बिजनेस स्टार्ट करना है, मैं अपना आइडिया लेकर सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन पाकिस्तान के पास जाऊंगी, अपना प्लान बताऊंगी, अपने लिए इन्वेस्टर्स अट्रैक्ट करूंगी और मुझे अपने लिए कुछ लोग चाहिए होंगे जो कि मेरे साथ इन्वेस्टमेंट करना चाहें. हो सकता है मेरे अपने फ्रेंड्स हों, मेरे अपने कोलीग्स और हों, या और कोई लोग हों, या आप सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन के लिए कुछ इन्वेस्टमेंट यहाँ से कुछ बैंक है जिनको ट्रैक किया जा सकता है कि जी हमें कुछ डेट दिया जाए कि हम कॉरपोरेशन प्रॉपर फॉर्म में स्टार्ट कर दें. तो वो जितना भी फॉर्मुलेशन होती है आपके डिफरेंट बिजनेसेस की, वो एक प्रॉपर लीगल फॉर्म के साथ जाती है और उसको काफी डिटेल्ड फॉर्म चाहिए होता है. अब फिर उसका नाम क्या होगा, उसकी फिजिकल लोकेशन क्या होगी उस बिजनेस की, उस फिजिकल लोकेशन के बाद उसके अंदर उसकी एनुअल जनरल मीटिंग्स किधर हेल्ड होंगी, उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कौन होंगे, उसके शेयर होल्डर्स कौन होंगे. तो आपके पहले तो ये डिफाइन किया जाता है कि उसका नाम क्या है, क्योंकि ये कंपनी लॉ का एक पूरा कोर्स है जिसके अंदर आप ये डिस्कस कर सकते हो, डिफाइन कर सकते हो कि जी ये पूरा प्रॉपर फॉर्म है, इस प्रॉपर फॉर्म के फॉर्म ऑफ बिजनेस है, इस प्रॉपर फॉर्म ऑफ बिजनेस की क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है. पहली रिक्वायरमेंट ये कि बिजनेस का नाम क्या होगा, वो नाम जो है पहले किसी और का ना हो. इसके अलावा इसके नाम के साथ लिमिटेड लगेगा, प्राइवेट लिमिटेड लगेगा या सिंपल कॉर्पोरेशन लगेगा, इनकॉर्पोरेशन लगेगा, ये चीज डिफाइन की जाती है. इसके फिजिकल ऑफिस हेडक्वार्टर्स कहाँ एग्जिस्ट करेंगे, उस हेडक्वार्टर का एड्रेस, इसके कितने एसेट होंगे, कितनी टोटल नंबर ऑफ कैप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं. फिर उस इन्वेस्टमेंट का पूरी बजटिंग करके पूरी प्लानिंग दी जाती है कि जी यहाँ यहाँ इन्वेस्टमेंट की जाएगी, यहाँ से रिसोर्सेज आएंगे, यहाँ से हमारा कैपिटल आएगा, इन रिसोर्सेज में इन्वेस्टमेंट की जाएगी, ये हमारे कुछ बिजनेस रिलेशंस हैं, ये हमारे बिजनेस कुछ हमारी प्रोसीडिंग्स हुई हुई हैं, इनके थ्रू हम अपने सप्लाइज लेंगे, अपनी चीजें लेंगे, अपने रिसोर्सेज लेंगे, हमारे सप्लाइज होंगे, हमारे डिस्ट्रीब्यूटर्स होंगे और इस प्रॉपर फॉर्म से हम अपना बिजनेस फॉर्मुलेट करेंगे. अब ये डिफाइन करना कि आपका बिजनेस कंप्लीट किस तरीके से होता है, ये भी बहुत जरूरी है. लेट सपोज के मैं डिफाइन करती हूँ कि मैंने अगर बिजनेस करना है कि जिम, डिफरेंट जिम स्टार्ट करने हैं विद इन अ सिंगल सिटी एंड देन इन डिफरेंट सिटीज, उसके लिए मुझे बहुत ह्यूज अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट चाहिए. अगर मैं ज्यादा जिम स्टार्ट की, तो वो फिर एक सिंपलेस्ट फॉर्म से स्टार्ट होकर एक बड़ी एक्सपेंड करते जाते हो बिजनेस को, जो कि बिजनेस डिसीजंस का पार्ट है आपके बिजनेस को एक्सपेंड करना. अब जब आप बिजनेस स्टार्ट कर दिया, नाम डिफाइन हो गया, फिजिकल लोकेशन हेडक्वार्टर डिफाइंड हो गई, प्लानिंग बता दी कि जिम बनाना है और डिफरेंट कंपनीज के अंदर, डिफरेंट सिटीज के अंदर बनाना है, और एक ही जिम का फॉर्मुलेशन आपकी ये होगी, यही प्रोसीजर होगा, यही तरीका किया जाएगा, और इस तरीके से आपके डिफरेंट जिम जो है उनका सेटअप होगा. इसके लिए आपको कैपिटल कहाँ से चाहिए, आप अपने बैंक को डिफाइन करते हो. बैंक के लिए पूरा बिजनेस प्लान बनाना पड़ता है, उधर जाके अपने इन्वेस्टर्स को आप अट्रैक्ट करते हो, डिफरेंट इन्वेस्टर्स के पास जाते हो कि आपके इन्वेस्टमेंट करें, और अपने जो बैंक होता है उसको बिजनेस प्लान डिफाइन करके कहते हैं कि वो आप अपने इन्वेस्टमेंट करें आपके बैंक में, आपके बिजनेस के अंदर, और आपको डेट दे. उनसे बहुत जरूरी है कि आप डेट लो. फिर आप ये डिफाइन करते हो कि कितना परसेंट डेट होगा मेरी ओवरऑल इन्वेस्टमेंट, लेट सपोज 5 लाख रुपीज मेरी इन्वेस्टमेंट है, तो उसमें से कितनी परसेंटेज ऑफ इन्वेस्टमेंट मुझे डेट से चाहिए और कितनी परसेंटेज ऑफ इन्वेस्टमेंट मुझे जनरल पब्लिक से चाहिए. जब ये सारी चीजें डिफाइन हो जाती हैं, तो फिर आपके न्यूज़पेपर के अंदर, इंग्लिश न्यूज़पेपर, दो इंग्लिश और एक उर्दू न्यूज़पेपर के अंदर जरूरी है कि एडवर्टाइजमेंट आए कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो पब्लिक हो रही है. जैसे रिसेंटली जो आया था लास्ट आई थिंक 2 ईयर्स बिफोर, के एंग्रो केमिकल्स दे रहा था. इसके अलावा आपके और बिजनेस ऑलपर्स था, जो कि एंग्रो बिजनेस, एंग्रो फूड्स का पोर्शन है, जो एंग्रो फूड्स जो है वो अपने शेयर्स इशू कर रहे हैं. इसके अलावा और बिजनेसेस थे, टेलीनॉर ने किया था, पीटीसीएल ने अपने शेयर्स थोड़े अरसा पहले इशू किए थे जब दे वर गोइंग इनटू प्राइवेटाइजेशन. तो इस तरह के जितने भी आपके बिजनेसेस हैं जिन्होंने जनरल पब्लिक को किए, आप नॉर्मली अपनी न्यूज़पेपर के अंदर पढ़ते हैं कि जनरल पब्लिक, आपकी जनरल पब्लिक के लिए शेयर्स इशू करें. अब उसके अंदर भी ये डिफाइन किया जाता है कि जी इतने नंबर ऑफ शेयर्स इशू किए जाएंगे, जो कि आपका ऑथराइज्ड कैपिटल होता है. शेयर्स में से इतना पोर्शन आपका जाएगा आपके इश्यूड कैपिटल में, ऑथराइज्ड कैपिटल इतना है कि इतना इशू हो, इतना कैपिटल रेज कर सकते हैं. इस रेज में से कितना अभी चाहिए,
कितने शेयर्स इशू किए जाएंगे, हर शेयर की प्राइस कितनी होगी, और ये कैपिटल फिर आगे जाके इन्वेस्टमेंट कैसे होगी, किन लोगों से आप रिसोर्सेज लोगे, वही बात कि कितना सप्लायर्स और कितने आपके डिस्ट्रीब्यूटर्स होंगे, और ये सब चीजें बहुत डिटेल में डिफाइन होकर आपकी कॉर्पोरेशन फॉर्म करती है। तो जब भी हम बात करेंगे आपकी सोल प्रोप्राइटर पार्टनरशिप और आपकी कॉर्पोरेशन की, तो हम ये चीज बड़ी क्लियरली डिफाइन करते हैं कि आपके सोल प्रोप्राइटरशिप इज एन इजिएस्ट वे ऑफ कंप्लीटिंग योर बिजनेस, फॉर्मिंग योर बिजनेस। पार्टनरशिप इज अ बिट डिफिकल्ट देन सोल प्रोप्राइटरशिप, एंड फॉर्मिंग योर कॉर्पोरेशन इज एक्सट्रीमली डिफिकल्ट। इन केस ऑफ सोल प्रोप्राइटरशिप वी हैव अनलिमिटेड लाइबिलिटी, इन केस ऑफ पार्टनरशिप वी हैव लिमिटेड पार्टनर्स एंड अनलिमिटेड पार्टनर्स एज लाइबिलिटी पार्टनर्स एज वेल हु आर जनरल पार्टनर्स, एंड इन केस ऑफ कॉर्पोरेशन वी हैव लिमिटेड लाइबिलिटी एंड वी हैव लार्ज नंबर ऑफ ओनर्स। अब कॉर्पोरेशन में एक फायदा ये है कि आपकी अनलिमिटेड लाइफ होती है, आपको ये नहीं पता कि इसकी लिमिटेड लाइफ है या कितने अर्से तक ये रहेगा, वो सेम इज द केस फॉर सोल प्रोप्राइटरशिप या पार्टनरशिप, लेकिन वो एक्सपेंडिंग बिजनेस होता है, इसका भी बिजनेस एक्सपेंड करके अब इसको अनलिमिटेड लाइफ के गोइंग कंसर्न कंसिडर करते हो। गोइंग कंसर्न कंसिडर करने के अलावा जो चीजें इंक्लूड होती है इसके अंदर, वो ये है कि आपकी टैक्स, डबल टैक्सेशन इसमें होती है उन दोनों में, उनके पार्टनर्स के लिए, अपने पार्टनर्स के लिए, अपनी पार्टनरशिप फॉर्म के ऊपर टैक्स पे किया जाता है, और इन केस ऑफ सोल प्रोप्राइटरशिप एक इंडिविजुअल फॉर्म के ऊपर, इंडिविजुअल फॉर्म टैक्स का जो फॉर्म होता है उसके ऊपर टैक्स पे किया जाता है, जो कि सिंगल इंडिविजुअल की अपनी इनकम के ऊपर टैक्स पे किया जा रहा होता है। इसके अलावा इसके अंदर आपकी ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप इन केस ऑफ सोल प्रोप्राइटर इज डिफिकल्ट, इन केस ऑफ पार्टनरशिप इज अ बिट डिफिकल्ट, बट इन केस ऑफ कॉर्पोरेशन बहुत ईजी होता है कि आप आसानी से अपने ओनरशिप को ट्रांसफर कर देते हो। लेकिन जब हम एस्टैब्लिशमेंट की बात करेंगे, इट्स इजी टू एस्टैब्लिश सोल प्रोप्राइटरशिप, इजी टू एस्टैब्लिश पार्टनरशिप, बट इट इज वेरी डिफिकल्ट टू एस्टैब्लिश योर कॉर्पोरेशन। लेट्स लुक एट फोर्थ फॉर्म, दैट इज योर लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी और लिमिटेड लाइबिलिटी कॉर्पोरेशन। जनरली लिमिटेड लाइबिलिटी पोजेसेस ओनली द फर्स्ट टू ऑफ द फॉलोइंग, जो मैं अभी आपको चार्ट बताती हूँ, फॉलोइंग फोर स्टैंडर्ड कॉर्पोरेशन कैरेक्टरिस्टिक्स विद इन द कॉर्पोरेशन, जो भी आपकी कॉर्पोरेशन होती है उनकी एक ये कि आपकी लिमिटेड लाइफ होती है। एक पहली चीज कि आपकी लिमिटेड लाइबिलिटी होती है विद इन द लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी, इसीलिए हम इसका नाम लिमिटेड लाइबिलिटी रखते हैं। इसमें आप जितने पार्टनर्स चाहें, नो डिफाइंड पार्टनर्स होते हैं, जितने पार्टनर चाहें वो पार्टनर्स आ सकते हैं। वो पार्टनर्स आने के बाद उनकी लिमिटेड लाइबिलिटी होती है, दे आर नॉट फोर्स्ड और दे आर नॉट लाइबल टू पे ऑल द ऑब्लिगेशन ऑल द डेब्ट्स, दे हैव लिमिटेड लाइबिलिटी। इनकी सेंट्रलाइज्ड मैनेजमेंट होती है, एक सिंगल ओनर होता है जो कि मैनेज कर रहा होता है आपके सारी की सारी मैनेजमेंट को, एक सेंट्रलाइज मैनेजमेंट होती है, आपके जितने डिसीजन है वो एक सेंट्रलाइज मैनेजमेंट से होते हैं। इनकी अनलिमिटेड लाइफ होती है, लेकिन नॉर्मली क्या होता है कि ये इनकी जो लाइफ है वो बहुत थोड़ी होती है, अनलिमिटेड लाइफ आपकी अज्यूम की जाती है, लेकिन वो बहुत थोड़े देर टाइम के लिए। लेट्स सपोज अगर मैंने कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट करना है, मैं उस प्रोजेक्ट में कोई इन्वेस्टमेंट कर देती हूँ, और प्रोजेक्ट एक लिमिटेड डिफाइन कर दिया जाता है, ये इतनी लाइफ है, यहाँ ये डिफाइन कर दिया जाता है कि अनलिमिटेड टाइम के लिए ये प्रोजेक्ट चलेगा, तो उसके लिए क्या होता है कि वो एक स्पेसिफिक पर्पज, नॉर्मली इनको कहते हैं प्रोफेशनल लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी, जो कि स्पेसिफिक प्रोफेशन के लिए, स्पेसिफिक आपका कोई एक एम होता है, एक गोल होता है, उसके लिए इसको डिफाइन करके कंप्लीट किया जाता है कि जी एक कॉर्पोरेशन फॉर्म कर लेते हैं एक स्पेसिफिक पर्पज के लिए। नॉर्मली आपके एनजीओज भी इसी तरीके से फॉर्म की जाती है लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी करके। इससे फायदा ये होता है कि आप जितने मर्जी पार्टनर्स चाहे इसमें इंक्लूड कर सकते हैं, सबके सब पार्टनर्स लिमिटेड लाइबिलिटी के साथ होते हैं, इसकी सेंट्रलाइज्ड मैनेजमेंट होती है, सिर्फ एक बंदा होता है जो कि डिसीजन ले रहा होता है। अब इन केस ऑफ पाकिस्तान अगर हम बात करें, दे आर नॉर्मली नोन एज प्राइवेट कॉर्पोरेशन, और उनके एंड में जब भी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन या बैंक या किसी भी फॉर्म ऑफ बिजनेस के एंड में हम देखते हैं कि प्राइवेट लिमिटेड लिखते हैं, तो दे आर नॉर्मली योर लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनीज, तो इनके एंड में प्राइवेट लिमिटेड आना जरूरी है इन केस ऑफ पाकिस्तान। और इनके जो लीगल रिक्वायरमेंट है, 100,000 रुपीज जो है वो आपके इन्वेस्टमेंट, इनिशियल इन्वेस्टमेंट आपका बिजनेस सेटअप करने के लिए मिनिमम पेड अप कैपिटल है। लेट्स लुक एट द एडवांटेजेस, जो कि मैंने पहले बता दिया कि लिमिटेड लाइबिलिटी होती है। इस लिमिटेड लाइबिलिटी में डिफरेंट चीजें इंक्लूडेड हैं, आपकी लिमिटेड लाइबिलिटी है, लिमिटेड लाइबिलिटी मींस कि आपको कोई जितने भी आपके पार्टनर जो भी ओनर्स होंगे उन सबको कुछ भी जरूरी नहीं है कि स्पेसिफिकली सब के सब उनकी ऑब्लिगेशंस जितनी हैं, डेट्स हैं, जितने लॉसेस हैं, वो सब के सब वो बेयर करें। दे हैव जस्ट वन कंसर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट, और वो अपने जितना कैपिटल इन्वेस्ट किए उसी से रिलेटेड अपने प्रॉफिट्स लेंगे, गेंस लेंगे और लॉसेस लेंगे। एलिमिनेट डबल टैक्सेशन, हाँ एलिमिनेट डबल टैक्सेशन, क्योंकि आपकी लिमिटेड लाइबिलिटी हो जाती है तो बैंक आपके जितने भी कंपनी के ऊपर जो भी टैक्स पे किया जाएगा, दे हैव नो कंसर्न, दे हैव कंसर्न फॉर देयर ओन इनकम जस्ट।
दे हैव नो रिस्ट्रिक्शन ऑन नंबर और टाइप ऑफ ओनर. आपको कोई जरूरत नहीं कि आपके लिमिटेड लाइबिलिटी के पार्टनर हो, जनरल लाइबिलिटी पार्टनर्स हो, कोई और जनरल पार्टनरशिप हो, ऐसा कुछ नहीं. बस ऑल ऑफ द पार्टनर्स आर योर लिमिटेड पार्टनर्स. ये उनकी कोई टाइप डिफाइन नहीं की. और जितने मर्जी लोग आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो, कोई स्पेसिफिक इसकी, क्योंकि कॉरपोरेशन से मिलते जुलती इसकी होती है, तो कॉरपोरेशन में भी आपके जितने मर्जी ओनर्स रखो, कोई डिफाइंड चीज नहीं. सिमिलरली इसमें भी कोई डिफाइंड चीजें नहीं होती कि कितने ओनर्स हो. इट इज इजियर टू रेज एडिशनल कैपिटल. डेफिनेटली आपको दोबारा से आप इसको पब्लिक कर सकते हो, अपने पब्लिक से ले सकते हो. आपके जितने ज्यादा से ज्यादा ओनर्स इसके अंदर इन्वॉल्व करना चाहो कर सकते हो, और फिर अपना एडिशनल कैपिटल ले सकते हो. इसका एक डिसएडवांटेज है, दैट इज योर लिमिटेड लाइफ. जनरली हम कहते तो ये है कि इट इज अनलिमिटेड लाइफ, क्योंकि जब लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी फॉर्म की जाती है तो डिफाइन ये किया जाता है कि वो एक प्रॉपर कंप्लीट फॉर्म में अज्यूम ये है, अजम्पशन ये है कि वो अनलिमिटेड लाइफ के साथ है. लेकिन नॉर्मली जब आपके ये अज्यूम किया जाता है अनलिमिटेड, लेकिन जब एम जो होता है आपके किसी भी लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी बनाने का, वो ये होता है कि एक सर्टन स्पेसिफिक पर्पज के लिए बनाया गया और फिर खत्म कर दिया. एक प्रोजेक्ट कंप्लीट करना है, लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी बनाई, कंप्लीट किया और खत्म कर दिया. इसकी नॉर्मली लाइफ बहुत ज्यादा नहीं होती. उसका एक रीजन ये भी है कि लिमिटेड लाइबिलिटी होती है तो आपके जितने भी ओनर्स होते हैं वो सबके सब लाइबल नहीं होते आपके ऑब्लिगेशन पे करने के लिए. तो वो नॉर्मली जल्दी, अगर डेट्स कंप्लीट नहीं होते, वो जल्दी बैंकक्रप्ट हो सकती है, वन रीजन. सेकंड रीजन ये हो सकता है कि ये है कि लिमिटेड लाइफ आपकी होने का ये है कि स्पेसिफिक एम, स्पेसिफिक पर्पस के लिए आता है, एक पर्पस के लिए कि कंप्लीट हुआ प्रोजेक्ट आपके, उसको कंप्लीट करके खत्म कर दिया जाता है. दूसरा ये है कि आपके ओनर्स जितने भी हैं लिमिटेड लाइबिलिटी के साथ, हो सकता है वो थोड़े अरसा रहे, थोड़े अरसे बाद वो आपकी ओनरशिप छोड़ दें, फिर रहे, फिर छोड़ दें, फिर रहे. कुछ एडिशनल लाएं और कुछ रिमूव कर दें, कुछ एडिशन आए और कुछ रिमूव कर दें. कैपिटल रेज करने के लिए भी समटाइम और एडिशन आ रही है, कुछ जो है वो छोड़ के जाते जा रहे हैं, तो छोड़ के जाते जा रहे हैं और फिर कम आ रहे. हो सकते जितने छोड़ के जाए उतने ज्यादा आपके पास आपको और ओनर्स ना मिले. तो दिस इज योर लिमिटेड लाइबिलिटी, लिमिटेड लाइफ जनरली. This was all about your business environment. Now let's look at the financial environment, which is another important topic. Financial environment kya hai ki businesses basically they are continuously interacting in a financial market. Wo ek financial environment create hui hoti hai. What is your financial market? Financial market are basically composed of all the financial institutions, all the investment sector, saving sector, all your buying and selling is being done in your financial market. All your buyers or your sellers or your buyers and sellers of your financial instruments, of your financial assets, all the financial intermediaries, financial institutions, your savers, your investment group, your household, your government, all those exist in a financial market. They come in contact in financial market to transfer or to exchange their goods and services. Aapki jo financial environment hoti hai wo kafi cheeze include karti hai, jin mein se pehli ek cheez डिफाइन कर लेते हैं कि आपकी फाइनेंशियल मार्केट एग्जिस्ट कैसे करती है. लेट्स सपोज दिस इज योर फाइनेंशियल एनवायरनमेंट. ये फाइनेंशियल एनवायरनमेंट के अंदर आपकी एक फाइनेंशियल मार्केट होती है. इस फाइनेंशियल के मार्केट के ओवरलैपिंग आपके पास फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होते हैं. इन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के साथ आपके कुछ और चीजें इंक्लूड करती हैं जो कि फाइनेंशियल मार्केट को ओवरलैप कर रही होती है. दे आर योर सेवर्स, योर इन्वेस्टर्स. ये जितने भी इन्वेस्टर्स होते हैं, ये दे आर बेसिकली डीलिंग विद योर ब्रोकर्स और योर इन्वेस्टमेंट हाउसेस. आपके फाइनेंशियल मार्केट प्रॉपरली और कंप्लीट फाइनेंशियल मार्केट जितनी भी होती है, कंप्लीट फाइनेंशियल मार्केट आपकी फॉर्म करती है विद योर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, विद द सेवर्स, विद योर बायर्स, विद योर सेलर्स. ये जितने भी सेवर्स होते हैं ये नॉर्मली आपके इन्वेस्टर्स होते हैं. और यहाँ पे फाइनेंशियल मार्केट के अंदर आपके फाइनेंशियल एनवायरमेंट के अंदर आपके सेलर्स एंड योर बायर्स होते हैं, जो कि बेसिकली इस फाइनेंशियल मार्केट को ऑपरेशनल बनाते हैं, एंड दे आर सम काइंड ऑफ योर इन्वेस्टर्स. अब होता क्या है
कि आपके एक प्रॉपर फाइनेंशियल एनवायरनमेंट, इस फाइनेंशियल एनवायरनमेंट के अंदर आपके फाइनेंशियल मार्केट एग्जिस्ट करती है. ये फाइनेंशियल मार्केट डिफाइन करती है कि कौन सी चीज यहाँ पे बाइंग एंड सेलिंग रिस्की हो सकती है. वो कौन से, आपके फाइनेंशियल मार्केट की बात करें तो जितने फाइनेंशियल एसेट्स, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट इसके अंदर आ जाते हैं. फिर आपके सेलर्स एंड बायर्स इसमें एग्जिस्ट करते हैं. लेट्स सपोज अगर मैंने कोई फाइनेंशियल एसेट सेल करना है तो आई विल बी द पार्ट ऑफ द फाइनेंशियल मार्केट. वो बंदा जो कि मुझसे ये फाइनेंशियल एसेट खरीदेगा या फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट खरीदेगा तो वो भी पार्ट ऑफ योर फाइनेंशियल मार्केट है. फिर वी हैव सेवर्स. सेवर्स एंड इन्वेस्टर्स बेसिकली हम एक ही कर लेते हैं. वी हैव थ्री डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेवर्स एंड इन्वेस्टर्स. हाउस होल्ड इन्वेस्टर, वो बंदा जो कि सिंगल ओनर हाउस होल्ड है, वो एम्प्लॉय है कहीं भी जगह पे, उसकी कुछ सेविंग्स है वो इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, जैसे कि हाउस वाइफ होती है वो नॉर्मली इन्वेस्टमेंट कर रही होती है. फिर वी हैव गवर्नमेंट्स. गवर्नमेंट्स अपनी इन्वेस्टमेंट करती है. गवर्नमेंट डिफरेंट कैपिटल भी रेज करती है जो कि फाइनेंशियल मार्केट में ही आके रेज होता है. जैसे गवर्नमेंट अपने गवर्नमेंट बॉन्ड्स इशू करती है, वो जो गवर्नमेंट बॉन्ड्स इशू करती है फाइनेंशियल मार्केट के अंदर करती है थ्रू योर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन. तो जो इन्वेस्टर्स में आपकी गवर्नमेंट मार्केट है फाइनेंशियल मार्केट में आएगी थ्रू योर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, कि यहाँ पे आके आपके बॉन्ड्स इशू करेगी. थर्ड फॉर्म ऑफ हमारे पास जो आते हैं इन्वेस्टर्स या आपके सेवर्स, वो है आपके कॉर्पोरेशंस. कॉर्पोरेशंस बेसिकली यहाँ पे आके यहाँ तो इन्वेस्टमेंट करती हैं, या आपके जितने भी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो डेवलप आपकी कॉर्पोरेशंस ने किया होता है. बाइंग एंड सेलिंग आपकी मार्केट में हो रही होती है और वो सारी बाइंग एंड सेलिंग आपकी कॉर्पोरेशंस, जो बेसिक कॉर्पोरेशंस होती हैं, वो अपने लिए कैपिटल रेज कर रही होती है या अपने रिटर्न्स ले रही होती है. और कॉर्पोरेशंस भी कुछ इन्वेस्टमेंट करती है, कुछ बाइंग एंड सेलिंग करती है. जितनी भी आपके ब्रोकर्स हैं वो सारे आपके डील कर रहे होते हैं आपके इन्वेस्टर्स एंड आपके सेवर्स के साथ. और आपकी फाइनेंशियल मार्केट के अंदर ये सब कुछ हो रहा होता है और थ्रू किसके हो रहा होता है, आपके फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के अंदर. तो फाइनेंशियल मार्केट, एक फाइनेंशियल एनवायरनमेंट कैसे एग्जिस्ट करती है, कि फाइनेंशियल एनवायरनमेंट के अंदर आपकी फाइनेंशियल मार्केट है, उस फाइनेंशियल मार्केट के अंदर आपके सेवर्स, आपके इन्वेस्टर्स, आपके बायर्स, आपके सेलर्स और हर टाइप ऑफ सेवर्स इन्वेस्टर्स आता है. कुछ बाइंग एंड सेलिंग करते हैं, कुछ ट्रांजेक्शन्स करते हैं. वो ट्रांजेक्शन वो किसके थ्रू करते हैं, आपके फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या आपकी सेकेंडरी मार्केट के थ्रू. और वो जितनी भी ट्रांजेक्शन हो रही होती है फाइनेंशियल मार्केट के अंदर हो रही होती है और उसको ऑपरेशनल बना रही होती है. और किसके थ्रू हो रही होती है, आपके फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के अंदर. और ये डिफरेंट पार्टीज होती हैं, वो ऑपरेशनल बनाती है आपके फाइनेंशियल मार्केट को. जब कभी आपकी फाइनेंशियल मार्केट ऑपरेशनल हो जाती है विद ऑल दीज पार्टीज एंड थ्रू फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, हम डिफाइन कर देते हैं इसको एज फाइनेंशियल एनवायरनमेंट. दिस वॉज अबाउट योर सेकेंड लेक्चर, टूडेज सेकेंड लेक्चर. वट वी स्टडीड इन टूडेज लेक्चर वॉज द रोल ऑफ द मैनेजमेंट, दैट देयर एग्जिस्ट अ सेपरेशन बिटवीन योर मैनेजमेंट एंड योर शेयर होल्डर्स, योर ओनर्स. और फिर हमने डिफाइन किया कि आपकी एजेंसी थ्योरी क्या. आपकी एजेंसी थ्योरी ये डिफाइन करती है कि योर एजेंट एंड योर प्रिंसिपल इज डिफरेंट, एंड योर प्रिंसिपल हायर योर एजेंट इन ऑर्डर टू मेक हिम वर्क फॉर द प्रिंसिपल्स बेस्ट इंटरेस्ट. तो आपके प्रिंसिपल आपके एजेंट को हायर करता है कि प्रिंसिपल के बेस्ट इंटरेस्ट में काम किया जाए. और जो रिलेशनशिप होता है बिटवीन द प्रिंसिपल एंड एजेंसी, इसको हम एजेंसी रिलेशनशिप कहते हैं. लेकिन आपके एजेंट और आपके प्रिंसिपल के गोल्स डिफरेंट होते हैं, इसलिए आपका प्रिंसिपल और आपके एजेंट के गोल्स में जो सेपरेशन एग्जिस्ट करती है उसको हम एजेंसी कॉन्फ्लिक्ट कह देते हैं. अब उस एजेंसी कॉन्फ्लिक्ट को रिमूव करने के लिए कुछ कॉस्ट इनकर की जाती है. सो द कॉस्ट इनकर टू रिमूव दैट एजेंसी कॉन्फ्लिक्ट इज कॉल्ड योर एजेंसी कॉस्ट. एंड दैट एजेंसी कॉस्ट इज normally in the form of incentives. वो जितने भी आपके incentives दिए जाते हैं, that is in the form of stock, options, perquisites, bonuses, ये सब आपके दिए जाते हैं in order to remove your agency conflict. और ये आपके incentives आपके agency cost होते हैं किसी भी corporations के लिए. आपके principal कौन होते हैं, आपके shareholder, आपके owner और आपके agent कौन होते हैं, आपके employees, आपके management. देन वी डिफाइन की सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है. कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि कॉर्पोरेशन अपने सारे के सारे ऑपरेशनल ऑपरेशन को इस तरीके से ऑपरेशन अपने बिजनेस को इस तरीके से ऑपरेशनल बनाएं कि अपने जितने भी आपके स्टेक होल्डर्स हैं उनके स्टेक को रिस्क पे ना लिया जाए और सोशली वो रिस्पॉन्सिबल भी हो. एंड दिस शुड बी रिफ्लेक्टेड इन द पॉलिसीज एंड एक्शन ऑफ द कॉर्पोरेशन. आपकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कभी भी इस चीज को स्टॉप नहीं करती कि शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन ना हो. शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन के साथ साथ एक ही इंटीग्रेटेड गोल आ जाता है, दैट इज योर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. और ऑर्गेनाइजेशंस अब फोकस करती हैं ऑन बीइंग कॉर्पोरेट सोशल, ऑन बीइंग सोशली रिस्पॉन्सिबल.
देन वी डिफाइन के ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द फाइनेंशियल मैनेजमेंट फंक्शन क्या. फाइनेंशियल मैनेजमेंट फंक्शन डिफाइन करता है आपके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स टू सीईओ एंड देन टू द वाइस प्रेसिडेंट एंड देन वाइस प्रेसिडेंट ऑफ फाइनेंस जो है वो डील कर रहा होता है आपके ट्रेजरी एंड कंट्रोलर डिपार्टमेंट से. ट्रेजरी डिपार्टमेंट बेसिकली आपके फाइनेंशियल मैनेजमेंट फंक्शन को डिफाइन करता है कि यहाँ पे सारी प्रैक्टिकली फाइनेंशियल मैनेजमेंट एग्जिस्ट करती है और कुछ मिनिमम सॉर्ट ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज इन योर कंट्रोलर डिपार्टमेंट एज वेल. देन वी डिफाइंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनवायरमेंट जिसके अंदर बिजनेस एनवायरमेंट थी. बिजनेस एनवायरमेंट में हमने डिफाइन किया कि आपके कितने कौन कौन से आपके फॉर्म्स ऑफ बिजनेस है. फोर डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ बिजनेस. सोल प्रोप्राइटर विच इज वेरी इजी टू फॉर्म बट उसके लिए कैपिटल रेज करना मुश्किल होता है और उसकी टैक्स जो है वो सिंपल फॉर्म में पे किया जाता है. आपकी पार्टनरशिप होती है जो कि एज कम्पेयर टू सोल प्रोप्राइटरशिप जरा कैपिटल रेज करने में इजी होता है लेकिन फॉर्मेशन थोड़ी सी मुश्किल होती है. लेकिन उसकी सेटअप कॉस्ट जो है वो एज कम्पेयर टू सोल प्रोप्राइटरशिप थोड़ी इजी होता है कैपिटल रेज करना लेकिन उसको सिर्फ थोड़ा सा मुश्किल होता है. लेकिन कॉरपोरेशन से मैनेज उनको आपस में कॉरपोरेशन के साथ जब वो आप कंपेयर करो तो आपकी पार्टनरशिप इजीली एग्जिस्ट कर सकती है. लेकिन जब हम उसमें दो टाइप्स हैं जनरल लाइबिलिटी और लिमिटेड लाइबिलिटी. जनरल लाइबिलिटी में आपके सब पार्टनर्स अनलिमिटेड लाइबिलिटी होते हैं. लिमिटेड लाइबिलिटी में आपके एक जनरल पार्टनर और बाकी सारे के सारे हैव लिमिटेड लाइबिलिटी. देन वी हैव कॉरपोरेशन जो कि बहुत मुश्किल होता है उनको फॉर्म करना लेकिन उनके लिए कैपिटल रेज करना ईजी होता है. उसमें एक डिसएडवांटेज आपकी डबल टैक्सेशन का आ जाता है लेकिन उसमें कैपिटल रेज करना बहुत आसान होता है. अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है एंड अनलिमिटेड लाइफ होती है. इन सब चीजों के साथ एक थर्ड फोर्थ फॉर्म है दैट इज योर लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी जो कि फॉर्म बहुत शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए स्पेसिफिक पर्पस स्पेशल पर्पसेस के लिए क्रिएट की जाती है और पाकिस्तान में उनको उनके नाम के एंड में आता है प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज. तो जितनी पाकिस्तान में प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज हैं दे ऑल आर लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनीज और मिनिमम पेड अप कैपिटल 100,000 रुपीज है. इसके अलावा इसका बेनिफिट ये है कि अनलिमिटेड लाइफ हम इसको कहते हैं लेकिन इसकी लिमिटेड लाइफ होती है. इसमें आप जितने ज्यादा चाहे ओनर्स इंक्लूड कर सकते हैं उनकी लिमिटेड लाइबिलिटी होती है और इसकी टैक्स पेमेंट भी उनके हिसाब से होती है. जब हम टैक्स एनवायरमेंट की बात करते हैं तो जितने भी हमने टैक्स डिफाइन किए विद इन दीज फॉर्म्स ऑफ बिजनेस जिनके अंदर फर्स्ट फॉर्म है जी आपकी सोल प्रोप्राइटर जो कि आपके सिंपल ओनर के इंडिविजुअल ओनर के टैक्स फॉर्म के ऊपर पे की जाती है. पार्टनर्स के लिए पार्टनरशिप्स के हिसाब से उन पार्टनर्स के ऊपर इनकम टैक्स पे किया जाता है. लेकिन जब कॉर्पोरेशन की बात आती है तो काफी ह्यूज अमाउंट ऑफ कॉर्पोरेशन टैक्स पे किया जाता है जो कि कॉर्पोरेशन के लिए जो डिफाइंड टैक्स ब्रैकेट होती है कितना परसेंटेज ऑफ टैक्स कॉर्पोरेशन ने पे करना है वो पे किया जाता है. एंड डबल टैक्सेशन भी कॉर्पोरेशन में एग्जिस्ट करती है कि आपके शेयर होल्डर अपनी पर्सनल इनकम के ऊपर भी टैक्स पे कर रहे होते हैं और अपनी कॉर्पोरेशन में जो इन्वेस्टमेंट की है उसके ऊपर भी उनकी इनकम के ऊपर टैक्स पे हो रहा होता है. लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनीज के अंदर अपनी टैक्सेशन का फॉर्म होता है जो कि लिमिटेड लाइबिलिटी जितने भी आपके पार्टनर्स की कैपिटल होते हैं उनसे रिलेटेड टैक्स पे कर दिया जाता है उसके ऊपर. ये आपकी टैक्स एनवायरमेंट होती है. जो थर्ड हमने फॉर्म एनवायरमेंट की डिफाइन किया दैट्स योर फाइनेंशियल एनवायरमेंट. फाइनेंशियल एनवायरमेंट में हमने डिफाइन किया कि आपकी फाइनेंशियल मार्केट एंड योर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन योर सेवर्स योर बायर्स योर सेलर्स योर इन्वेस्टर्स योर ब्रोकर्स ऑल एग्जिस्ट इन अ फाइनेंशियल एनवायरमेंट और आपकी फाइनेंशियल मार्केट को ऑपरेशनल बनाते हैं आपके सारी की सारी पार्टीज योर सेवर्स योर बायर्स योर सेलर्स थ्रू ट्रांजेक्शन. और वो ट्रांजेक्शन किसके थ्रू होती है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन एंड इंटरमीडियरीज के थ्रू. जब ये सब ऑपरेशनल बन जाता है विद इन एन फाइनेंशियल मार्केट देन वी डिफाइन दैट दिस इज अ फाइनेंशियल एनवायरमेंट. सो दिस वॉज ऑल अबाउट योर टूडेज लेक्चर. जो नेक्स्ट लेक्चर है उसके अंदर हम लोग ये पढ़ेंगे कि आप लोग इससे आगे एग्जिस्ट करेंगे कि आपकी फाइनेंशियल एनवायरमेंट या आपकी फाइनेंशियल मार्केट्स किस किस टाइप की हैं कितनी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन एंड ये सब आपस में इंटर रिलेटेड कैसे हैं. सो सी यू ऑल इन द नेक्स्ट लेक्चर.